propose to increase the rebate limit to 7 lakh in the new tax regime. Thus, persons in the new tax regime with income up to 7 lakhs will not have to pay any tax at all. The second proposal relates to middle class individuals. I had introduced in the year 2020 the new personal income tax regime with 6 income slabs starting from 2.5 lakh. I propose to change the tax structure in this regime by reducing the number of slabs to 5 and increasing the tax exemption limit to 3 lakhs. The new tax rates are 0 to 3 lakh, nil. 3 to 6 lakhs, 5%. 6 to 9 lakhs, 10%. 9 to 12 lakh, 15%. 12 to 15 lakhs, 20%. And above 15 lakhs, 30%. This will provide major relief to all taxpayers in the new regime. An individual with an annual income of 9 lakhs will be required to pay only 45,000 rupees. This is only 5% of his or her income. It is a reduction of 25% on what he or she is required to pay now. That is 60,000. So in the place of 60,000, it is now only 45,000. Similarly, an individual with an income of 15 lakh rupees would be required to pay only 1.5 lakh or 10% of his income or her income, a reduction of 20% from the existing liability of 1,87,500 rupees. My third proposal is for the salaried class and the pensioners, including family pensioners, for whom I propose to extend the benefit of standard deduction to the new tax regime. Each salaried person with an income of 15.5 lakh rupees or more will thus stand to benefit by 52,500 rupees. My fourth announcement in personal income tax is regarding the highest tax rate, which in our country is 42.74%. This is among the highest in the world. I propose to reduce the highest surcharge rate from 37% to 25% in the new tax regime. This would result in the reduction of the maximum tax rate to 39%. Lastly, the limit of 3 lakh rupees for tax exemption on leave encashment on retirement of non-government salaried employees was last fixed in the year 2002, when the highest basic pay in the government was only 30,000 rupees per month. In line with the increase in the government salaries, I am proposing to increase this limit to 25 lakh rupees. We are also making the new income tax regime as the default tax regime. However, citizens will continue to have the option to avail the benefit of the old tax regime. Apart from these, I am also making some other changes as given in the annexure. As a result of these proposals, revenue of about 38,000 crore to 37,000 crore in direct taxes and rupees 1,000 crore in indirect taxes will be foregone, while revenue of about 3,000 crore will be additionally mobilized. Thus, the total revenue foregone is about 35,000 crores annually. Honorable Speaker, sir, with these words, I commend the budget to this august house.
माननीय आइटम नंबर टू, श्रीमती निर्मला सीतारमण जी. Sir, with your permission, I lay on the table of the following statements under Section 3(1) of the Fiscal Responsibility Budget Management Act 2003, 1. Medium-term fiscal policy cum fiscal policy strategy statement and macroeconomic framework statement. माननीय सदस्यगण, जैसा कि आपको समाचार भाग दो के माध्यम से पहले ही सूचित किया जा चुका है कि माननीय वित्त मंत्री जी के बजट भाषण की प्रतियां हार्ड कॉपी के रूप में उपलब्ध कराई गई है. आप बजट भाषण की अपनी अपनी प्रति प्रकाशन पलक से ले लें. आपको ये भी सूचित किया जाता है कि माननीय मंत्री द्वारा बजट प्रस्तुत किए जाने के पश्चात उसकी प्रतियां आपको मेंबर्स पोर्टल के माध्यम से उपलब्ध करा दी जाएगी. आइटम नंबर 3, माननीय मंत्री जी, वित्त मंत्री जी. Sir, with your permission, I rise to move for leave to introduce the Finance Bill 2023. प्रश्न ये कि विधेयक को पुनर्स्थापित करने की अनुमति प्रदान की जाए. जो सदस्य इसके पक्ष में हां कहें, जो सदस्य विरोध में ना कहें, मेरे विचार में निर्णय हां वालों के पक्ष में, हां वालों के पक्ष में. माननीय मंत्री जी विधेयक को पुनर्स्थापित करें. Sir, I introduce the bill. सभा की कार्रवाई कल गुरुवार दिनांक 2 फरवरी 2023 को रात 11 बजे तक के लिए स्थगित की जाती है. तो देश का बजट पेश कर दिया गया है. नौकरी पेशा लोगों को बड़ी राहत मिली है. आयकर में छूट का ऐलान किया गया है. अब 7 लाख तक टैक्स नहीं, यानी दायरा बढ़ाया गया है, स्लैब बढ़ाया गया है, जिससे नौकरी पेशा लोगों को बड़ी राहत मिली है. आयकर में छूट का ऐलान किया गया है. और ये 8 सालों के बाद देखिए ये बदलाव टैक्स स्लैब में और बड़ी राहत. और जैसा कि अनुमान भी था, एक उम्मीद लगाई जा रही थी, और इसके पीछे 2 कारण हो सकते हैं. देखिए आने वाला साल चुनावी साल है, तो इसको भी ध्यान में रखा गया है और बजट को लोक लुभावन बनाने की कोशिश की गई है. और इसी कड़ी में देखिए आयकर में छूट का ऐलान किया गया है. टैक्स स्लैब में बदलाव हुआ है. अब 7 लाख तक टैक्स नहीं, यानी नौकरी पेशा लोगों के लिए ये एक बड़ी राहत. वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जिन्होंने आज बजट पेश किया और ये एक बड़ा ऐलान, नौकरी पेशा लोगों को बड़ी राहत, टैक्स स्लैब बढ़ाया गया, ये दायरा बढ़ाया गया और अब 7 लाख तक टैक्स नहीं देना होगा. और बताया आपको रेलवे का बजट 2,40,000 करोड़, रेलवे की नई योजना पर 75,000 करोड़, देश में 50 नए एयरपोर्ट बनाए जाएंगे. ये तमाम बड़ी बातें बजट की. पहचान पत्र के तौर पर अब पैन को मान्यता मिल गई है. 80 करोड़ लोगों को मुफ्त अनाज दिया जाएगा. पीएम सुरक्षा योजना से 44 करोड़ का लाभ. सही रास्ते पर हमारी अर्थव्यवस्था है, ये कहा उन्होंने अपने भाषण में. और देखिए बहुत सारे बड़े ऐलान है. एवन के लिए सेंटर फॉर इंटेलिजेंस, नगर निगम अपना बॉन्ड ला सकेंगे, ये बड़ा ऐलान. नगर निगम अब अपना बॉन्ड ला सकेंगे. प्रदूषण करने वाले वाहनों को हटाया जाएगा, ये कहा गया है. और ये जो गोबर धन स्कीम के तहत 10,000 करोड़ खर्च किए जाएंगे, रेलवे का बजट 2,40,000 करोड़ किया गया है. रेलवे की नई योजना पर 75,000 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे. ये तमाम बड़ी बातें आज के बजट की. और आपको बताएं कि अब पैन को भी पहचान पत्र के तौर पर मान्यता दी गई है. 80 करोड़ लोगों को मुफ्त अनाज दिया जाएगा.
इनकम टैक्स पर ये बड़ा ऐलान वित्त मंत्री का, 7 लाख रुपए तक की आमदनी अगर होगी तो अब टैक्स नहीं देना होगा। ये टैक्स स्लैब में बदलाव किया गया है और जैसे कि उम्मीद भी की जा रही थी कि सरकार अगर ये अपना बजट पेश कर रही है तो सामने चुनावी साल को जरूर ध्यान में रखेगी और ये माना जा रहा है कि ये उसी के तहत ये ऐलान भी। आपको बताएं कि जब बजट की शुरुआत की निर्मला सीतारमण ने तो उन्होंने ये कहा, इसी बात से शुरुआत की कि ये अमृतकाल का पहला बजट है। उन्होंने कहा कि पहले के बजट में जो तस्वीर बनाई गई उसी को आगे बढ़ाना है, यानी ज्यादा कुछ नया नहीं है, जो खाका खींचा गया है अब उस खाके को पूरा करना है। जो एक तस्वीर तैयार की गई है उसी में रंग भरने की कोशिश की जाएगी इस बजट के जरिए। पर्सनल इनकम टैक्स के तहत 5 घोषणाएं की गई हैं। अभी सालाना 5 लाख तक की आय पर लोग कोई आय टैक्स नहीं देते, अब इस स्तर को 7 लाख किया गया है, जो ये एक बड़ा ऐलान, जो स्लैब बढ़ाया गया है 7 लाख तक का ये टैक्स स्लैब कर दिया गया है। नेक्स्ट जनरेशन टैक्स फॉर्म जारी किया जाएगा जो बहुत सिंपल होगा, कॉम्प्लिकेटेड नहीं होगा, ये इसका सिंप्लीफिकेशन किया गया है, ये बहुत ही सरल होगा और आसानी से टैक्स पे किया जा सके इसके लिए भी सरकार ने व्यवस्था की है और इसी को लेकर नेक्स्ट जनरेशन फॉर्म लाएगी सरकार इस बजट में, ये अनाउंस ये घोषणा की गई है। कॉरपोरेशन सेक्टर में 31 मार्च 2024 तक काम शुरू करने वाली जो नई कंपनियां हैं उन्हें 15% तक की छूट दी जाएगी। कुछ बड़ी बातें जो आपको बताया कि साल 2020 में पर्सनल टैक्स रिजीम में 6 दरें जो दी गई थी उसे घटाकर 5 स्तर तक कर दिया गया है। 3 लाख तक की आय पर कोई टैक्स नहीं लगेगा, 3 से 6 लाख तक की आय पर 5% टैक्स लगेगा, 6 से 9 लाख की आय पर 10% टैक्स लगेगा, 9 से 12 लाख तक की आय पर 15% टैक्स, 12 से 15 लाख तक की आय पर 20% टैक्स, 15 लाख से अधिक है तो 30% टैक्स देना पड़ेगा। 9 लाख तक की आय पर व्यक्ति को 45,000 का टैक्स देना होगा, 15 लाख की आय पर 1.5 लाख या 10% का टैक्स देना होगा। ये बड़ी बातें हैं और एक चीज और फोकस किया गया, देखिए क्लाइमेट चेंजेस को देखते हुए ग्रीन एनर्जी को बढ़ावा देने की भी बात कही गई है इस बजट में। लिथियम आयन बैटरी के लिए जरूरी सामान के आयात में कस्टम ड्यूटी में जो छूट दी गई थी वो जारी रहेगी। कैमरा लेंस और लिथियम आयन बैटरी जैसे मोबाइल फोन उत्पादन में लगने वाले जरूरी सामान के आयात में कस्टम ड्यूटी में दी गई छूट भी जारी रहेगी। और चलिए हमारे साथ सहयोगी जुड़ रहे हैं, बीजेपी दफ्तर से जुड़ रहे हैं सहयोगी अजय लाल और चैम्बर भवन से हमारे साथ शाहनवाज जुड़ रहे हैं। शाहनवाज, सबसे पहले तो ये कि जो कारोबारी जगत है वो इस बजट को किस तरह से ले रहा है? देखिए, ये बजट का प्रसारण अभी अभी खत्म हुआ है, बजट पास हो चुका है ध्वनिमत से और बहुत आकर्षक रहा वो इन टोटलिटी में अगर हम देखें तो एक रिवाइवल जैसा फील हुआ। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर फोकस, जो चीजें आम इंसान इस्तेमाल करता है जैसे मोबाइल है, बैटरी। शाहनवाज, थोड़ी देर के लिए आपको रोकना चाहूंगी, मैं वापस आऊंगी आपके पास क्योंकि बीजेपी दफ्तर पहले चलते हैं, थोड़ी देर में वहां पर अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हो जाए तो शायद उनसे बात करना थोड़ा मुश्किल होगा। अजय, आपसे मैं अजय लाल के पास जाऊंगी अगर वहां पर। शाहनवाज, मैं लौटूंगी आपके पास, जरा अजय लाल के पास चलते हैं, बीजेपी दफ्तर से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अजय, बजट पेश हो चुका है, अमृतकाल का ये पहला बजट, बीजेपी के दावे कि जो खाका खींचा गया था उसी को पूरा करने की कोशिश कर रही है सरकार, लेकिन टैक्स स्लैब एक बड़ा फैसला। बिल्कुल आरती, इस वक्त मैं भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में मौजूद हूँ। पूरे बजट को यहाँ पर न सिर्फ भाजपा के विधायक नेता बल्कि कई ऐसे जानकार हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, उन्होंने भी बजट को देखा है। मैं कुछ लोगों को कैमरे में जोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस बजट को बिल्कुल मैं उधर जाऊंगा। बिल्कुल प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हुआ, मैं सीधे प्रेस कॉन्फ्रेंस में ही आपको छोड़ दे रहा हूँ, क्या कुछ जानकारी है बजट के बारे में, कितना बेहतर, कितना काफी
विस्तृत योजना लेकर के सामने आई है। जब हम गरीब की बात करते हैं तो उस गरीब परिवार में वैसे व्यक्ति सम्मिलित होते हैं जो परिवार को चलाते हैं, बड़े बुजुर्ग भी होते हैं, बच्चे भी होते हैं और युवा भी होते हैं। तो इन सभी वर्गों का ध्यान सरकार ने रखा है। अगर हम लोग युवाओं की बात करें तो युवाओं के लिए इलेक्ट्रिक व्हीकल को सस्ता किया है। इलेक्ट्रिक व्हीकल सस्ता करने से युवा इलेक्ट्रिक व्हीकल ले पाएंगे, उससे आजीविका अर्जन कर पाएंगे, आजीविका अर्जित करेंगे तो उनका आर्थिक स्थिति सुधरेगा। अनाज की अगर हम लोग बात करते हैं तो सरकार मुफ्त अनाज देने की व्यवस्था की है जो कि 1 जनवरी 2023 से लागू होगा और 2024 तक चलेगा। अब गरीबों को आवास की भी जरूरत पड़ती है। अगर हम लोग आवास की बात करते हैं तो सरकार पिछले वर्ष की अपेक्षा बजट का आकार बढ़ा किया है और 79,000 करोड़ का फंड अलग से रखा है जिसके लिए गरीबों के लिए आवास का निर्माण किया जाएगा। शिक्षा की अगर बात करें, गरीबों को शिक्षा देने की बात करते हैं तो पीएम प्रधानमंत्री स्किल डेवलपमेंट योजना जो चौथे चरण का है उसको सरकार ने शुरुआत किया है। स्किल ट्रेनिंग के तहत पीछे जो 3 चरण खत्म हो चुका है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का, उसके तहत जो युवा वर्ग है हमारे देश के काफी कौशल अर्जित करके अपने स्वरोजगार अर्जित करने में सक्षम हुए हैं और इसको देखते हुए सरकार ने चौथे चरण को शुरू किया है। जब गरीब लोग काम करते हैं तो उनको लोन की जरूरत पड़ती है और आर्थिक स्थिति ठीक नहीं होने के कारण लोन को वो समय पर चुका नहीं पाते हैं, इसलिए लोन पर छूट देने की भी व्यवस्था सरकार ने जारी रखी है। अगर उसी गरीब परिवार के बच्चे की बात करें तो खिलौनों को सस्ता कर दिया है, साइकिल को सस्ता कर दिया है, मोबाइल को सस्ता कर दिया है। तो मीन सब गरीब परिवार जिसका की आय कम है वो परिवार भी अपने बच्चों को खिलौना उपलब्ध करा सकेंगे, वाहन ले सकेंगे, मोबाइल का यूज कर सकेंगे। तो अगर हम लोग मिला करके देखें तो एक गरीब परिवार को जितनी भी आवश्यकताएं हैं उस आवश्यकता को पूरा करने के लिए सरकार ने पूर्ण ध्यान रखा है, किसी भी क्षेत्र में गरीबों को कोई कमी ना हो पूरा काम किया है। धन्यवाद। एक्सपर्ट है, बोला कि खिलौना सस्ता हो गया, झारखंड को क्या मिला सर? एजीसी में 14 महीने से लेकर नहीं, भाई साहब ये बजट केंद्र का बजट है, स्टेट वाइज अलग अलग नहीं है। इसमें टॉपिक पे आएंगे बाद में। अब मैं आमंत्रित करता हूँ पीयूष का चैनल, जो एंटरप्रेन्योर है, ट्रेनर है, आप स्किलिंग एंड स्टार्टअप्स पे अपने विषय रखेंगे। चलिए, तो बीजेपी ने इसे सबके लिए बजट करार दिया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही थी, आपने सुना। हमारे साथ सहयोगी शाहनवाज जुड़े हुए हैं, सीधे चैंबर भवन चलते हैं। कारोबारियों की क्या राय है इसे लेकर, वो किस तरह से इस बजट को ले रहे हैं? शाहनवाज, अगर मेरी आवाज आप तक मिल रही है तो क्या जिस तरह से ये बजट कहा जा रहा है कि सभी वर्गो के हितों का ख्याल रखा गया है, कारोबारी कितने प्रतिशत सहमत इससे? देखिए, इसको चुनावी बजट कहा जा रहा है क्योंकि अभी मैं जिन लोगों के साथ हूँ वो व्यवसायी वर्ग के लोग हैं। पवन शर्मा जी, आप से मैं सबसे पहले बात करूंगा, आप पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं, बहुत गौर से बजट सुन रहे थे। शैलेश जी हैं और आप संजय खोरी। संजय खोरी, क्या प्रतिक्रिया है? रियली माननीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी के द्वारा बहुत ही सूझबूझ का परिचय देते हुए ये बजट पेश किया गया है, इसमें कहीं भी कोई दाग नहीं है। ठीक है, कई बातें आएंगी कि 2024 का बजट है, हो सकता है, लेकिन इस पहला ये बजट है इस सरकार का जिसमें आम व्यापारी, जो मध्यम वर्गीय व्यापारी हैं हम लोग जैसे, उनके लिए जो स्लैब टैक्स में जो स्लैब का बदलाव किया गया बहुत ही अच्छा डिसीजन हुआ है। दूसरा, जो 5 लाख से बढ़ा करके 7 लाख किया गया, वो आने वाले युवाओं को जो दिख रहा है भारत का जो भविष्य है, जो स्टार्टअप में लोग लगे हुए हैं, उन सबको देखते हुए ये जो स्लैब है ये भी थोड़ा सा आकर्षित करेगा और सभी के लिए अच्छा होगा। कभी सभी चीजों पर ध्यान दिया है, 50 एयरपोर्टों की जो उन्होंने घोषणा की है ये भी बहुत बड़ी बात है। ये एयरपोर्ट खाली बनने से ये नहीं है कि यात्री सुविधा बढ़ेगी, एयरपोर्ट बनने से व्यापारिक व्यवसाय उद्योग धंधे सब। अच्छा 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 अच्छा, आप बताइए। हाँ सैनवा जी, क्या क्या
सैनवान जी, अगर मैं बजट को देखूं झारखंड की दृष्टि से अगर देखूं तो ओवरऑल तो बजट काफी अच्छा है। टोटल मिला के अगर बात करें कैपिटल इन्वेस्टमेंट 10 लाख करोड़ तक पहुंचाया गया है, और झारखंड की अगर बात करें तो ट्राइबल डेवलपमेंट पे 15,000 करोड़ का जो अभी प्रधानमंत्री पीबीटीजी जो योजना आई है वो भी बहुत अच्छी चीज है। रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर झारखंड में बहुत कम है, उसका टोटल मिला के इन्वेस्टमेंट 2,40,000 करोड़ बनाया गया है। झारखंड में अलग से क्या कर रहे हैं, शायद डेफिनेटली वी विल ऑल्सो गेट जो 2,40,000 करोड़ में से झारखंड में डेवलपमेंट होना चाहिए। और जो ट्रांसपोर्ट इंफ्रा में 75,000 करोड़ का जो नया इंस्टीट्यूशन है तो उससे डेफिनेटली झारखंड को भी काफी फायदा होगा, हमारी ट्रांसपोर्ट इंफ्रा बढ़ेगी। अगर हम बात करें एमएसएमई, जो कि हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि पूरे देश का जो इंडस्ट्रीज का जो और जो डेवलपमेंट का जो बैकबोन बने, तो उसमें एमएसएमई को जो 6% जो इंटरेस्ट रेट थी उसको घटा के जो 5% किया गया है वो बहुत स्वागत योग्य है। इससे बहुत फायदा होगा एमएसएमई को, और एमएसएमई को कुछ और जो सहयोग जो दी जा रही है सरकार की तरफ से वो भी बहुत सराहनीय है। डॉक्टर आप कह रहे थे कुछ, हाँ हेल्थ में डेफिनेटली अगर मैं ओवरऑल बात करूं तो इसमें हमें, और खासकर जो हम लोग अभी कोरोना काल से निकले हैं, उम्मीदें ज्यादा थी उतनी नहीं मिली है। जी जैसे आज के बजट में इंडियन इकोनॉमी 10वें पोजीशन से वो 5वें पोजीशन में आई है, और टूरिज्म के ऊपर में भी फोकस किया गया है, और यूथ को बहुत ज्यादा इम्प्लॉयमेंट बोलने की बात कही गई है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में भी फोकस किया गया है, नए एयरपोर्ट खोलने की बातें हुई है, 50 नए एयरपोर्ट आएंगे, तो ओवरऑल बजट को बहुत अच्छा माना जाएगा। देखिए अगर आप बात करो इस बजट की तो आप निश्चित तौर पर चुनावी बजट इसको कह सकते हैं, लेकिन इस बजट में आप सभी लोगों को दिया गया, एक युवा से लेकर महिला से लेकर बुजुर्ग से लेकर आप सैलरी पर्सन, यू आर वेरी लुकिंग वेरी हैप्पी, आर यू स्माइलिंग, क्योंकि आप बहुत दिनों के बाद बजट में आपको एक रिबेट मिली है। आप युवाओं की बात कीजिए तो स्टार्टअप की हो गया, रेलवे की बात आप करो तो रेलवे में भी इन्वेस्टमेंट अच्छा किया है, मेडिकल की उन्होंने बात करा था ठीक है, मेडिकल पर 157 नर्सिंग होम जो इन्होंने खोलने का प्रस्ताव रखा है एक स्वागतम कदम है। दूसरी जोर है कि एमएसएमई में उन्होंने, हम लोग एमएसएमई में कुछ ज्यादा डिमांड थी कि एमएसएमई में कुछ और सेक्टर को जोड़ेंगे, जो छोटे छोटे उद्योग, इसके लिए बारे में बजट में कुछ नहीं कहा गया। छोटे छोटे देखिए अभी आज के दिन छोटे छोटे उद्योग जो है एमएसएमई के अलावा जो छोटे छोटे हमारे व्यवसायी है उनके लिए हम लोग उम्मीद कर रहे थे कि रेट ऑफ इंटरेस्ट में कुछ रिबेट दिया जाएगा, क्योंकि आरबीआई लगातार अपना रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ाते चले जा रही है, तो उस पर कुछ नहीं दिया गया, हमारी उम्मीद थी। और लेकिन 100% बजट नहीं हो सकता, मैं मान के चलता हूँ कि अगर आप अगर इसको आप एक देंगे परसेंटेज देंगे तो मैं जोर कर सकता हूँ कि 90% बजट सही है, 10% के लिए इंतजार कीजिएगा। कुछ कहना चाहेंगे? अरुण जोशी मेरा नाम है, DRACC मेंबर हूँ। 77,271 करोड़ रुपया पिछले साल रेलवे बजट पे दिया गया था, इस बार 2 करोड़ 40 लाख करोड़। ये बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट है, भारत में रेल में गति आएगी, नई रेल लाइनें बनेगी जिसका फायदा देश को मिलेगा, और टैक्सेशन में भी जो इन्होंने अभी 15 लाख तक के जो हम लोग के युवा कमा रहे थे इसके ऊपर में उनका टैक्स रेट में जो कमी किया गया 1.5 लाख रुपया लगेगा, ये बहुत अच्छी बात है। तो अगर हम ओवरऑल पर्सपेक्टिव में देखें तो बजट का स्वागत कर रहे हैं खास करके व्यवसायी वर्ग के लोग, अभी यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये चैम्बर भवन है, यहाँ पर प्रतिक्रियाओं का दौर चल रहा है, लोग उसको अच्छा और बेहतर दिशा में बढ़ता हुआ बजट बता रहे हैं, और लेकिन कुछ जो चीजें हैं वो नेग्लेक्टेड रही हैं, हेल्थ सेक्टर में बहुत ज्यादा फोकस, बिल्कुल हेल्थ सेक्टर की जरूरत थी, उम्मीद और थी कि जो अब तक आवंटन रहा है 1.5% का वो बढ़ाया जा सकेगा, कम से कम 5% जरूर किया जाएगा, लेकिन वहां थोड़ी सी निराशा हुई है। शुक्रिया शाहनवाज, आप बने रहिए हमारे साथ, हमारे साथ गेस्ट पैनल भी मौजूद है स्टूडियो में, और जेएमएम से हमारे साथ हैं धीरज दुबे जी, बहुत स्वागत है आपका धीरज जी, और झापा से झारखंड पार्टी से अंशु एक्का लकड़ा जी हमारे साथ है, बहुत स्वागत है आप दोनों का हमारे स्टूडियो में। और देखिए पहले तो मैं धीरज जी से ही सवाल लूंगी, क्योंकि जब बजट के पहले की बात हो रही थी मुख्यमंत्री ने बहुत सारी बातें कही कि आप सबको पता है कि जब बजट आता है तो होता क्या है, बजट में कुछ भी नहीं होता, किसी को कुछ पता भी नहीं चलता और झारखंड की उम्मीदें पूरी नहीं होती, इस बजट पे क्या कहेगा जेएमएम? गौर फरमाए तो बजट का हेडलाइन बनाने के लिए अगर चीजों को फोकस में रखा जाए तो इससे देश की तरक्की और देश का विकास संभव नहीं हो सकता है, वो हेडलाइन और डेडलाइन के बीच का जो एनालिसिस है उसको देखना बहुत जरूरी है। पिछली बार की बजट हुई थी, बजट में 80 लाख नए घर पीएम आवास बनाने की
जो है सो एक टारगेट रखी गई थी, और जब आप पूरे साल का आंकड़ा निकालेंगे तो मात्र 38 लाख ही आवास बनाया गया है। झारखंड की सरकार माननीय मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन जी केंद्र सरकार से बोलती रह गई कि आप 8 लाख आवास हमको दे दीजिए, हम लोग झारखंड में आवास के पीएम आवास की गति को तेज करना चाहते हैं, लेकिन केंद्र सरकार कान में तेल डालकर बैठी रही। मैं आपको सिर्फ थोड़ा सा रोकूंगी इस बात के लिए, क्योंकि देखिए सरकार जब निर्मला जी आई और उन्होंने अपने भाषण में यही कहा कि अमृत काल का बजट है, ज्यादा कुछ नया नहीं, जो खाका खींचा गया है उसे ही पूरा करने की कोशिश होगी, तो जो लक्ष्य पीछे रह गया है उसी को पूरा करने की कोशिश रहेगी, ये बात उन्होंने शुरुआत में ही कही। काल ये शब्दों का माया जाल में जो जनता को फंसाने का काम किया जा रहा है, यही बड़ा खूबसूरत तरीके से भारतीय जनता पार्टी कर पाती है। मैं बोल रहा हूँ कि 80 लाख का जो टारगेट था, वो 80 लाख का टारगेट जो होना चाहिए था 6 करोड़, आपने 80 लाख का टारगेट रखा, 80 लाख में आपने मात्र 38 लाख अचीव किया, और झारखंड आपसे 8 लाख पीएम आवास के लिए राशि मांगते रहे आप दे नहीं रहे हैं, 1,38,000 करोड़ जीएसटी का पैसा मांग रही है आप दे नहीं रहे। तो बजट में आप अगर देश को लेकर चलते हैं तो देखिए ये सबसे बड़ा जो विभेदीकरण है, जहां पे भारतीय जनता पार्टी की सरकार है वहां पे पूर्णतः सहयोग किया जाता है, जहां पे गैर भाजपा सरकार है उसको परेशान करने, तो ये देश में बांट कर देश को आगे नहीं बढ़ाया जा सकता है, बजट कुछ भी बना ले। लेकिन हम आपको बताएं कि ये अखबारों की हेडलाइन बनाने के लिए बड़ा ही लोकलुभावनी बजट है। टैक्स स्लैब में अगर पूरे देश के लिए हुआ है ना, अगर एमएसएमई वालों को अगर वो कहा गया है कि कोविड काल में अगर उन्होंने ठीक से उनका नहीं हो पाया तो 95% वापस होगा, ये तो पूरे देश के लिए हुआ है ना। और जो बाकी चीजें लाई है सरकार ने, नहीं नहीं आप कृषि के क्षेत्र में देखिए, वो सारी जो घोषणाएं वो तो पूरे देश के लिए, सिर्फ झारखंड को अलग करके किया गया, ऐसा तो नहीं है ना धीरज जी। आरती जी, 8 साल के बाद टैक्स स्लैब में जो है बदलाव किया गया है, महंगाई को आप देखेंगी तो 3 से कई गुना ज्यादा, हम मुझे लगता है कि जो 300 रुपए में गैस सिलेंडर मिलते थे 1200 में मिलने लगे हैं, जो ट्रेन की टिकटें हैं उसमें कई गुना इजाफा हुआ है, यहाँ तक कि जो प्लेटफॉर्म टिकट होती है उसको बढ़ा के 50 रुपए कर दिए गए, तो महंगाई कई 100 गुना बढ़ाई गई, लेकिन आज टैक्स स्लैब में मात्र जो है सो 7 लाख का, हमें तो उम्मीद थी कि 10 लाख तक को माफ किया जाएगा। और आप 2014 के अगर चुनाव का अखबार निकाले तो उस समय तो भारतीय जनता पार्टी ने कहा था कि मोदी सरकार बनेगी तो जनता से टैक्स लिया ही नहीं जाएगा, तो कम से कम उम्मीद थी कि 10 लाख तक माफ किया जाए, लेकिन 7 लाख तक ही हुआ है। फिर भी हम लोग इसका स्वागत करते हैं कि कुछ राहत जो है वो मध्यम वर्गीय परिवार और अपर मध्यम वर्गीय परिवार को मिलेगा। जेएमएम के लिए ये बजट क्या? देखिए झारखंड के लिए कोई बहुत विशेष नहीं किया गया है, वाकई ये लोक लुभावना बजट है, चुनाव को मद्देनजर इस बजट को बनाया गया है, और जब इस बजट का भी ये अंत पूर्णता बजट है, मोदी सरकार की जो मोदी सरकार 2 का ये अंतरिम पूर्ण बजट है, और इसका जब आप एनालिसिस फिर आप 2024 में निकाला जाएगा तो ये जो टारगेट सेट किया गया है उस टारगेट में फिर से इनका शून्य साबित होगा। तो बजट है, बजट कहाँ से इनकम आएगा, कहाँ व्यय करेगा सरकार इसकी बजट बनाएगी, इनकम का तो पता है, इनकम में टैक्स कैसे लिया जाएगा जीएसटी के माध्यम से, इनडायरेक्ट टैक्स के माध्यम से, लेकिन रास्ते झारखंड को कुछ नहीं मिलता, कैसे निकाला जाएगा, जेब से पैसे कैसे निकाले जाएंगे ये पता है, सरकार जानती है, लेकिन इन्वेस्ट कहाँ किए जाएंगे इसका कोई ठोस प्लान नहीं है आपके हिसाब से। चलिए अंशु जी, अब देखिए झारखंड पार्टी बहुत जोश में है, जिस तरह से आप लोगों के कार्यकर्ता अब बहुत पूरी तैयारी में जुट गए हैं, सिर्फ यहाँ पे जो चुनाव होने उसके लिए नहीं बल्कि मुझे लगता है कि 2024 के लिए भी आप लोग तैयारी में जुटे हैं, बजट को लेकर कुछ कहना चाहती हैं? देखिए बजट तो अभी जो निर्मला जी ने रखा बहुत ही अच्छा है, और हर वर्ग के लोगों के लिए, महिलाओं के लिए, बाल के लिए और कारोबारियों के लिए, काफी वरिष्ठ नागरिकों के लिए, सभी को ध्यान में रखा बनाया गया है, सोचा जा रहा है, ये बहुत ही अच्छी बात है ना। लेकिन इसके बावजूद जैसे महिलाओं के सम्मान की जो बचत योजना है वो काफी सराहनीय है, बधाई के पात्र हैं इसके, ये एक बड़ी योजना शुरू की जा रही है। और दूसरे जो नंबर में कि 5 लाख का जो 5 लाख से 7 लाख जो टैक्स रिलैक्सेशन जो हो रहा है वो भी एक 2024 के चुनाव को देखकर ये मध्यम वर्ग को टारगेट किया जा रहा है, वोटर्स को, है ना, क्योंकि नाउ स्टेट में ये इलेक्शन होने वाले हैं और स्पेशली इसमें मध्यम वर्ग को, मिडिल क्लास को टारगेट करके ये रखा जा रहा है। ये बहुत ही सोचने वाली बात है कि मिडिल क्लास को आज तक ये रिलैक्सेशन नहीं था, ये लेकिन बढ़ाया गया, ये एक बहुत बड़ा राजनीतिक चश्मे के नजर से इसको देखा जा सकता है। सामने 2024 है अंशु जी। हाँ, सामने 2024 है, उसी को देख के रख के ये अभी आगामी बजट को रखा जा रहा है,
ये मतलब चुनावी बजट आप मानती हैं? चुनावी बजट है ये। ठीक है, चलिए। महिलाओं के लिए बचत सम्मान पत्र जो है वो जारी किया जाएगा और 4.5 लाख से 9 लाख तक का जो स्लैब है वो बढ़ाया गया है। बहरहाल हमारे साथ एक और गेस्ट जुड़ चुके हैं, कांग्रेस से विनय सिन्हा जी जुड़ चुके हैं। विनय जी, बहुत स्वागत है आपका हमारे स्टूडियो में। देखिए, जेएमएम ने अपनी बातें रखी और अंशु जी ने भी बहुत कुछ कहा। चलिए, महिलाओं के लिए थोड़ा बहुत ही सही कुछ तो बजट में रहा। ये मैं भी बीइंग अ वुमन मैं भी चाह रही थी कि शायद कुछ और होता तो और हमें खुशी होती कि आधी आबादी के लिए भी बहुत कुछ है। इसके अलग कांग्रेस ये कहती रही है कि जब से मोदी सरकार सत्ता में आई है, पहला तो ये था कि रेलवे बजट को जब मर्ज कर दिया गया तो रेलवे को उपेक्षा की नजर से देखा जाने लगा, उसके लिए जो बजट आवंटन था वो उपेक्षित हो गया। लेकिन इस बार का बजट क्या वाकई चुनावी बजट है, जिस तरह से मिडिल क्लास को, यंगस्टर्स को फोकस किया गया है? देखिए, मिडिल क्लास के लिए अगर सोच रहे हैं तो आपने 9 साल के पहले आकर के आपने बहुत लुक लुभावन बातें रख करके आपने चुनाव जीता, लोग आपकी बातों में फंसे और आपकी बातों को तवज्जो देकर करके कांग्रेस के समय में महंगाई, हमारी सरकार यूपी की, तो महंगाई डाइन खा गई, एक स्लोगन चला। आज क्या उसी में सरकार चली गई, ये उसमें सरकार चली गई। जिस तरह से ये लोग करते थे पेट्रोल डीजल गैस, आपने एक बहुत अच्छा चीज महिलाओं को आपने ग्रामीण महिलाओं के लिए दिया था, गैस सिलेंडर। गैस सिलेंडर का दाम 484 रुपया था, 434 से 484 के बीच में था उस टाइम, और अब जो है लगभग 1100 रुपए तक है। किसी भी महिला को आप सम्मान कर रहे हैं तो जब चूल्हा फूक करके हमारी ग्रामीण महिलाएं, गरीब महिलाएं जब फूकती थी, लकड़ी से चलाती थी, उस समय का चूल्हा जलाना और अपने दे दिया सिलेंडर, और आपने फ्री में दे दिया क्या सिलेंडर, फ्री में चूल्हा, लेकिन आपने किया क्या, उस गैस का दाम 1200 रुपए के लगभग में कर दिया। अब वो महिला फिर चूल्हा फूक रही है। मैं कहता हूं कि जो आप तय करें, एक कहीं ना कहीं परिकल्पना होती है आगे की 5 साल 10 साल के, कि हम किसी चीज को ला रहे हैं, उससे हमारे देश की जनता को, हमारी बहनों को, हमारे किसानों को, हमारे युवाओं को क्या रोजगार दे पाएंगे, क्या हम अब देखिए सबसे बड़ा इसमें है मनरेगा का जिक्र अभी बहुत कम हुआ। मनरेगा क्या था, ग्रामीणों में रोजगार देने का, किसानों को रोजगार देने का, मिनिमम 100 दिन का रोजगार का गारंटी था। आप गौर करेंगे कि यूपीए के समय में 10 साल के कार्यकाल में दूसरा बार जो हम लोग इलेक्शन जीते थे तो कहीं ना कहीं गांव से मतलब पोल हुआ था हम लोग के पक्ष में, सिर्फ इसलिए कि रोजगार लोग को मिलना चालू हो गया था। अब रोजगार का क्या हुआ, जो आपका बजट था 11,000 करोड़ रुपया का, वो 11,000 रुपए से करते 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 अभी 983 करोड़ रुपया में आप आ गए। आप जो आप पहले बोलते थे मनरेगा का कि बहुत खराब है, इससे पैसा का बंडरबांट होता है, आपने पैसे का खराब किया, बहुत सारा चीज किया था। अब ये स्थिति ये है कि अब मनरेगा को एक्सेप्ट तो आप कर रहे हैं, लेकिन उसका पैसे का आप किस तरह से करेंगे कि हमारे ग्रामीण में लोगों को रोजगार मिले। अब आइए किसानों की बात, आपने चीनी का मिनिमम एक प्राइस कर दिया 31 रुपया, कि चीनी मिलों को 31 रुपया से कम का प्राइस नहीं। आपने बहुत अच्छा काम किया कि चीनी मिलों को हम ताकत दे, चीनी मिल को रिवाइवल हो जाए, इंडस्ट्री को भी लाना है, लेकिन आप किसानों के लिए क्या टमाटर वो 8 आना किलो बेचे, क्या गेहूं वो बिचौलियों के माध्यम से क्या रेट में बेचे, अभी आटा का, दाल का, दलहन का, सारी चीजों का रेट बढ़ गया है, यानी बाजार नहीं मिल पाया बाजार, लेकिन किसानों को फायदा कहां, बीच में बिचौलिए हैं, फायदा सबको नहीं पहुंच रहा है। गारंटी की बात होती थी जिसको लीगलाइज करना था, उसको आप कर नहीं रहे, आप कहीं पर उसको तैयार नहीं कर रहे हैं कि हम किसानों को कैसे करें। और हतिया आज भी जो है फायदेमंद है, किसान हमारा कमजोर है, मैं किसी के खिलाफ नहीं, पूरी सरकार का पूरा बजट का कहीं ना कहीं हमारा 3 बिंदु पे होना चाहिए, हमारा पैसा कहां से आ रहा है, हमारा पैसा व्यय कहां से होगा, हमारे पास उसका संसाधन क्या होगा, और जो घाटा जो 51% था पूरे बजट का, इस साल 58% बजट का घाटा होने जा रहा है, तो आप अपने ही निकाल रहे हैं, कल प्री बजट में मैं देखा, तो आपका जो सोचने का तरीका है, केवल आप पेट्रोल डीजल प्राइस का आप समझ लीजिए कि जितना प्राइस था पेट्रोल डीजल का, वो आपका क्रूड ऑयल अभी हो गया है 86 पर बैरल। स्थिति क्या है सो आप समझ लीजिए कि आपको पेट्रोलियम प्रोडक्ट से लगभग 18,500 करोड़ रुपया जो है आपको फायदा मिला, आप उस पैसे से अपनी भरपाई कर रहे, क्या आम जनता को इस महंगाई से राहत नहीं दे सकते थे? जब महंगा तेल हुआ तो आम जनता ने यह महसूस किया कि पेट्रोल डीजल का क्रूड ऑयल का रेट हमारा महंगा। अभी आपसे रसा से जब उनकी हुई, रसा से आपने पेट्रोल डीजल क्रूड ऑयल बहुत सस्ते भाव में, इसका फायदा कहां आम जनता को मिल रहा है?
आप बजट को लोक लुभावन बना सकते हैं, आप बजट को लोगों के सामने जैसे उनका आपका एक महिमा मंडल करने का वो आप कर सकते हैं, लेकिन हमको जो समझ में आता आम आदमी को फायदा आप क्या दे रहे हैं इसका बहुत अगर मतलब हम अगर सरल भाषा में किसी को समझाने जाए, कोई एक आम आदमी लंदन अगर आके कोई हमसे पूछे कि बजट में हमारे लिए क्या, तो क्या बताएंगे? देखिए बजट में देखिए की जाएगा टैक्स का, अच्छी चीज है, लेकिन मेरे मित्र ने कहा, मेरे भाई ने कि 10 लाख उसका आज के दिन आपको बजट का जो था कि बहुत लोग एक्सपेक्टेड थे कि हमको 10 लाख तक का इनकम टैक्स में रिबेट होगा। कोई भी आजकल के 25 साल का बच्चा जब इंजीनियरिंग या कोई भी सब्जेक्ट में कर करके टेक्निकल या एक बीएससी ग्रेजुएशन करने के बाद जाता है तो उसका 7 लाख 8 लाख पे होता है मिनिमम होता तो है। उनको आप उनको भी तो देखेंगे ना कि नहीं देखेंगे, मतलब ये दायरा और बड़ा होना चाहिए था, बहुत बड़ा दायरा होना चाहिए था। दूसरा चीज है कि आप जो आप टैक्स एक्साइज ड्यूटी और क्या क्या चीज अभी तो पूरा मैं और इसको पूरा देखा हाँ, अभी तो और अभी तो शुरुआत है, अभी सारा चीज मैं बता पाऊंगा, लेकिन मुझको ये समझ में आता है कि ये इलेक्शन की तैयारी है, फिर लोग मुंह जाल में फंस जाएंगे। मेरा 3 सवाल है आदरणीय मोदी जी प्रधानमंत्री, वो हमारे लिए आपके भी सब लोग के लिए, देश के प्रधानमंत्री के लिए, हमारा बेरोजगारी दर जो इतना खराब हुआ है वो ठीक होगा, महंगाई ठीक होगा, और क्या आपने जो जो वादे किए थे, देखिए कौशल विकास के लिए जो स्कीम चलाई गई थी वो 4.0 फिर से शुरू हो रहा मैडम, है मैडम मैं आपको बताऊं कौशल विकास मैं देख रहा हूँ, नगड़ी पे के पास जाकर के देखिए, रातू में जाकर के देखिए, आप रामगढ़ में जाकर देखिए, बदहाली आ रहा था, पैसे नहीं आ रहे हैं उसको, आप बोलते एम्स का उद्घाटन, फंड की कमी है, फंड की कमी, एम्स का उद्घाटन आपने कर दिया, वहां जाकर के लोग देख रहे हैं तो वहां पर नारियल फोड़ा हुआ और कुछ वहां पे नहीं, तो इतनी सारी घोषणाएं ने घोषणाएं की, कांग्रेस की नजर में क्या एक भी ऐसी घोषणा नहीं है जो पब्लिक के सात लाख छोड़ दीजिए, उसके अलावा मैं बोला कि पूरा चीज देखने के बाद समझ में आएगा, आपने वही काम किया, आप जैसे बोलते हैं कि टोल टैक्स, आपने टोल टैक्स का क्या कैसे बढ़ा रहे हैं, आप रोड बना रहे हैं, टोल टैक्स का दाम कितना बढ़ते जा रहा है आपको पता होना चाहिए, तो आप लोगों को कैसे मदद करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बात है। अब ये देखिए थोड़ी देर बाद बाकी चीजें भी खुल के आएंगी, अभी तो ये ऊपर का कहते हैं हिस्सा जो आपकी नजर में आया, जो आप पढ़ पाए, जो आप सुन पाए, लेकिन समझने के लिए थोड़ा वक्त लगेगा कि बजट में आखिर है क्या। हमारे साथ सहयोगी जुड़ रहे हैं, सीधे उनका रुख कर लेते हैं, दीपक है हमारे साथ, थोड़ी देर में बात करते हैं। प्रभात हमारे साथ जुड़ रहे हैं, माफ कीजिएगा, जमशेदपुर चलते हैं। प्रभात, बजट आ चुका है, पूरा देश झारखंड समेत टकटकी लगाए बैठा था, झारखंड को उम्मीद थी कि इस बार शायद कुछ उसके लिए हो, क्या कुछ मिल पाया, वहां के लोग कितने उनकी उम्मीदें कितनी पूरी हो पाई, क्या कुछ कह रहे हैं वहां के लोग? बिल्कुल आरती, देखिए जिस तरीके से आज निर्मला सीतारमण ने आज अपने बजट पेश किया है, हमारे साथ कुछ लोग हैं, हम उन्हीं से जान लेते हैं कि आज बजट पेश हुआ। सर आप लोग बिजनेस क्लास के लोग हैं, कैसा बजट आप इसको किस तरीके से देखते हैं? देखिए सबसे पहले तो हम देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को बधाई देना चाहते हैं और साथ ही साथ देश के वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला को बधाई देना चाहते हैं कि ऐसा बजट पेश हुआ है भारतवर्ष में, क्योंकि ये आम जनता की तरह से 5 लाख को बढ़ाकर 7 लाख कर दिया गया, इससे ये साफ साबित होता है कि ये भारतवर्ष की जो सरकार है भारतीय जनता पार्टी आम लोगों के लिए सोच रख रही है और हम लोग सभी व्यापारी लोग बहुत खुश हैं आज के इस बजट से। ये बजट बहुत ही महत्वपूर्ण बजट के रूप में देखा जाता था और ये इस बजट से हम सभी व्यापारीगण बहुत खुश हैं। क्या लगता है झारखंड को कुछ मिलना चाहिए था, क्या लगता है कुछ झारखंड को मिला है? बहुत अच्छा संदेश मिला है, मैं तहे दिल से भारतीय जनता पार्टी। प्रभात, आवाज स्पष्ट नहीं आ रही, हम कोशिश करेंगे दोबारा आपसे जुड़ने की, जरा आपने कैमरा पर्सन से कहें कि वो थोड़ा ऑडियो को मेंटेन करे, कुछ तकनीकी खामियां, हम लौटेंगे आपके पास। हमारे साथ सहयोगी शाहनवाज जुड़े हुए हैं, सीधे उनका रुख कर लेते हैं। शाहनवाज, चैम्बर जो है वो अच्छा खासा उम्मीद लगाए बैठा था और काफी हद तक उनकी उम्मीदें भी पूरी हुई, जिस तरह से अभी बात कर रहे थे लगा कि हाँ बजट में उनके लिए कुछ है, लेकिन जो छोटे व्यापारी हैं, जो छोटे कारोबारी हैं और जो खास करके एमएसएमई से जुड़े हुए थे, उनके लिए थोड़ी दिक्कत है, उनकी उम्मीदें उतनी पूरी नहीं हुई, थोड़ी निराशा हुई कि उनके लिए कुछ खास नहीं रहा इस बजट में। देखिए सबसे पहले एक सवाल का जवाब मैं देना चाहूंगा, अभी आप कह रही थी कि झारखंड को क्या मिला, कोई इस पर
कोई इस पर कोई जानकारी एडिशनल चाहता है जी जी, तो 15,000 करोड़ रुपए मिले हैं ट्राइबल मद में, जिसमें जाहिर है ट्राइबल मद में झारखंड को ही मेजर स्टेक मिलेगा, उड़ीसा को मिलेगा, छत्तीसगढ़ को मिलेगा। जी डॉक्टर, हाँ, तो जो 15,000 करोड़ जो पीवीटीजी प्रधानमंत्री योजना जो हुई है तो उसमें ट्राइबल डेवलपमेंट के लिए है, तो डेफिनेटली हमारे झारखंड को, उड़ीसा को और छत्तीसगढ़ को इसका प्राइमरी फायदा होगा। अगर हम और बात करें तो जैसे रेलवे इंफ्रा, तो 2,40,000 करोड़ का इसका बजट कर दिया गया है और हम लोगों ने काफी सारी डिमांड की, अभी डिटेल्स आना बाकी है कि झारखंड को और क्या मिल सकता है उसमें, लेकिन डेफिनेटली रेलवे इंफ्रा में भी हमें जैसे चतरा हो गया उसको कनेक्शंस मिलेंगे और कुछ तो और हमें डेवलपमेंट डेफिनेटली मिलेगा। अगर हम रोड इंफ्रा की बात करें तो उसमें भी 75,000 करोड़ का इन्फ्यूजन किया गया है, तो डेफिनेटली झारखंड को उसमें काफी सारी सुविधाएं मिलनी चाहिए। अगर हम बात करें एकलव्य जो टीचर्स योजना है तो उसमें भी जो है सो झारखंड को टोटल 40,000 के आसपास नए टीचर्स का नियुक्ति होगा, तो हमें उसमें डेफिनेटली फायदा मिलना चाहिए। अगर हम बात करें प्रधानमंत्री आवास योजना, तो 66% उसमें बजट बढ़ाया गया है, तो उसके तहत भी झारखंड को उसमें फायदा होना चाहिए। अगर हम बात करें टूरिज्म का, तो टूरिज्म में 50 नए जगह चिन्हित किए गए हैं, अब वो कौन कौन से हैं तो उसमें झारखंड के भी कुछ जगह हो सकते हैं। डॉक्टर साहब भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं और एक बार भी आपके पास आए नहीं है, आप कितना संतुष्ट हुए इस बजट को? देखिए ये तो काफी आशावादी बजट था और इसके दूरगामी रिजल्ट आएंगे, ये फ्यूचरिस्टिक बजट के रूप में मैं इसको देख रहा हूँ। जहां तक सेक्टर्स की बात है तो मुझे लगता है कि फाइनेंस मिनिस्टर ने सभी सेक्टर्स को कवर करने की कोशिश की है, चाहे वो एडुकेशन हो, चाहे वो एमएसएमई हो, चाहे वो पर्सनल टैक्स हो। जो हमारी काफी दिनों की जो मांग थी सारे हमारे देश की, वो हमने देखा, जैसे पर्सनल टैक्स 2013-14 के बाद कोई इसमें रिविजन नहीं आया था, वो बहुत ही उदारवादी इस बार का जो अनाउंसमेंट है। बुजुर्ग लोगों के लिए जो 15 लाख से लेके अब जो लिमिट है वो 30 लाख चला गया। महिलाओं के दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो महिला उद्यमी जो होते हैं उनके लिए भी काफी कुछ इस बजट में रियायत की घोषणा हुई है। सबसे वो महत्वपूर्ण बात मुझे लगती है, और जो चुनावी बजट का जिसको कह सकते हैं अगर विपक्ष के लोग, तो जो मुफ्त अनाज की योजना है वो गरीबों को जो दी जा रही थी वो एक साल तक और एक्सटेंड की गई। देखिए इस बार के बजट में 80 करोड़ लोगों को मुफ्त अनाज देने की घोषणा हुई है। ये उस मुद्दे पे अगर हम लोग सोचें कि एक चुनावी बजट के रूप में हो सकता है, लेकिन अगर आप उसको दूसरे परिप्रेक्ष्य में देखें तो हम लोग का जो देश दुनिया के साथ साथ पिछले 2-3 साल से कोविड से उभर के अभी आ रहा है, और जो हमारे किसान भाई हैं उनको, हमारे जो गरीब हैं उनको हम लोग कैसे ऊपर के स्तर पे ले जा सके। देखिए अनाज तो दिया, साथ ही साथ और ऐसे बहुत सारी स्कीम है गवर्नमेंट की जिससे कि हर आदमी की जो आय है वो बढ़ने की। आपको थोड़ा सा मुझे ये चीज भी समझनी है और मेरे जैसे उन तमाम लोगों को समझनी है। डॉक्टर साहब अभी ये कह रहे थे कि ये फ्यूचरिस्टिक बजट है। शाहनवाज मैं लौटूंगी आपके पास, पहले बीजेपी दफ्तर चलते हैं। विधायक सीपी सिंह प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं इस बजट को लेकर, क्या कुछ कह रही है बीजेपी, एक बार सुन लेते हैं। कोरोना के टीका का उत्पादन कराया और 219 करोड़ लोगों को, अब आप पूछेंगे कि भाई 140 करोड़ की आबादी है तो 220 करोड़ को कहां से लग गया, तो जिनका डबल डोज हुआ, जिनका बूस्टर डोज हुआ, तो यदि उसको देखेंगे तो 220 करोड़ टीके आप कर सकते हैं, वो लगे हैं और तो और देश में तो लगे ही, बल्कि विदेशों में भी टीके भेज कर उनकी जान बचाने का काम किया। हमारे यहां जो गरीब लोग हैं जिनकी नौकरियां चली गई, कोई प्राइवेट जॉब वाले थे, गरीब थे, तो वैसे 80 करोड़ लोगों को मुफ्त में अनाज देने का काम किया, और अभी जनवरी 2024 तक उसे बढ़ाने का काम किया गया। आप जानते हैं कि रेलवे लाइफलाइन होती है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के रेलवे, उसमें भी अभी आज के दिन वो पैसे दिए गए हैं ताकि उससे हमारा रेलवे का
आधारभूत संरचना बने। उदाहरण के लिए सिर्फ रांची रेलवे स्टेशन का ही यदि आप चर्चा कर लेंगे तो आप देखेंगे कि किस प्रकार से इसका सुंदरीकरण हो रहा है। और आप ऐसे बहुत को हो सकता है नहीं, रेलवे लाइन के उस पार यानी साउथ की तरफ उस महल्ले में जाइएगा तो आपको देख कर लगेगा कि क्या कायाकल्प हो रहा है। तो इस प्रकार से देश के अंदर हमारा ये सारी चीजें हो रही है। और जीवन बीमा में भी 44.6 करोड़ लोगों को जीवन बीमा कराया जाएगा। उसी प्रकार पीएम विश्वकर्मा लोन योजना शुरू की जा रही है जिसके अंदर हमारे नौजवानों को ट्रेनिंग देकर और उन्हें लोन भी दिया जाएगा ताकि उनका जीवन स्तर ऊंचा उठ सके। उसी प्रकार से टीचर्स ट्रेनिंग उसके लिए संस्थान खोलने की भी योजना है। नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी खोली जाएगी और हमारे आदिवासी भाइयों को जो देश के विभिन्न क्षेत्रों में रहते हैं, हमारा झारखंड भी में भी आदिवासियों की संख्या 24-25% है, उसके लिए 15,000 करोड़ रुपए की राशि सरकार ने व्यवस्था किया है। उसी प्रकार से पीएम आवास योजना का जो राशि था उसको बढ़ाकर 79,000 करोड़ रुपए कर दिया गया है। मैंने बताया कि किस प्रकार से 38,000 टीचरों की बहाली होगी, 50 और नए एयरपोर्ट खोले जाएंगे, 50 नए एयरपोर्ट खोले जाएंगे। तो इस प्रकार से यदि योजना की बात करें, आंकड़ों की बात करें, तो मैं समझता हूं कि आज के दिन मैं हम लोग सारे लोग इंतजार कर रहे हैं और जो खूबियां हैं बजट की वो गिना रहे हैं। विधायक सीपी सिंह हमारे साथ हमारे स्टूडियो में गेस्ट पैनल मौजूद है। एक बार फिर से धीरज दुबे के पास चलते हैं। धीरज जी, देखिए जेएमएम ने पहले ही कहा था कि बजट में कुछ वैसे भी खास नहीं होने वाला है और अभी भी जो बातें आपने कही कि जो बकाया है सरकार का, केंद्र सरकार पर, राज्य सरकार का, उसके बारे में कैसे वो चीजें लौटाई जाएंगी उस पर किसी बात की चर्चा नहीं हुई, ना ही उसका कोई अलॉटमेंट है। लेकिन इन सब के अलावा अभी आपने सीपी सिंह को भी सुना, बहुत सारी खूबियां गिना रहे थे बजट। देखिए सीपी सिंह जी महिमा मंडन करने में लगे हुए थे और जाहिर है बीजेपी के विधायक है वो, उनकी सरकार है, केंद्र सरकार, तो इसमें नई बात क्या है? शायद वो भूल गए कि जिस रेलवे को बारे में वो चर्चा कर रहे थे, रेलवे का बजट 2017 से पहले सेपरेट बजट रेलवे का होता था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के केंद्र सरकार ने, मोदी सरकार ने उसको समाहित कर दिया। समाहित इसलिए कर दिया क्योंकि आज सबसे ज्यादा देश में कनेक्टिविटी कोई दे पाती है तो रेलवे देती है और रेलवे में वैसे जरूरतमंद लोग यात्रा करते हैं, एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं, जिनके पास अन्य साधन में काफी महंगा पड़ता। तो रेलवे को अभी कोरोना काल के नाम पर रेलवे में बहुत सारी स्पेशल ट्रेन चलाई गई, किराया तक बढ़ा दिया गया, अभी भी उस स्पेशल ट्रेन को हटाया नहीं गया है, फिर से अधिक किराए में चलाया जा रहा है। साथ में कई ऐसी ट्रेन है जहां पे कोरोना के नाम पे अभी भी चादर, बेडशीट और तकिया नहीं दिया जा रहा है उनकी रेलवे में, प्लेटफॉर्म टिकट से लेकर सारे सारी चीज को महंगा किया गया। तो बुजुर्गों का जो मिलता था उनको सब्सिडी मिलती थी रेलवे टिकट पर, आज बुजुर्गों को, सीनियर सिटीजन को जो है सो सब्सिडी उसको पुनः बहाल नहीं की गई है। तो ये बजट में तो हम लोग ये भी अपेक्षा रखे थे, 2,40,000 करोड़ का अलॉटमेंट है, 2,40,000 करोड़ का अलॉटमेंट है। आरती जी, तो वो किस रूप में खर्च करेगी अब इसका विस्तृत जानकारी नहीं है। तो क्या मिला है इसमें? हाँ बिल्कुल, झारखंड के साथ तो ऐसे भी केंद्र की सरकार जो है वो सौतेला व्यवहार कर रही है, तो जो है जो झारखंड का हिस्सा है वो नहीं दे रही है। तो हम लोग तो उम्मीद, आप तो क्या, आप देख सकते हैं कि 1932 के खतियान पे जिस तरह से बयानबाजी चल रही है, अमित शाह जी चाईबासा में आए, क्या बोल के खतियान पे उनकी सेवा में बात करेंगे धीरज जी। फिलहाल बजट पे फोकस करते हैं ना। विनय जी, क्या कौन से सवाल आपको ऐसे लग रहे थे कि उसका जवाब देना ही था? रेलवे की चर्चा की, मैं आपके माध्यम से अपनी झारखंड की जनता को ये बताना चाहता हूँ, क्या ये बजट का जो बजट में जो राशि प्रावधान रेलवे के लिए की गई वो किसके लिए? सारे रेलवे स्टेशन तो आपने बेच दिया अडानी को, रिलायंस को बेच दिया, तो ये प्रावधान उनके लिए किया कि आम जनता के लिए किया? बहुत पहला
क्या टिकट के दाम घटे हैं? उस पैसे से टिकट के दाम आम जनता को घटेंगे? पब्लिक को तो इसी से मतलब है ना, आम आदमी को क्या चाहिए? हमारा जो है आप टिकट का जो हम लोग घुसते एंट्रेंस टिकट लेते हैं रेलवे स्टेशन में जाने का, उसका दाम आप देख लीजिए। तो ये बजट किसके लिए? आप समझ लीजिए कि 10% पूरे इकोनॉमिक का, हमारे 10% इकोनॉमिक का, 10% लोग के पास का इकोनॉमी है, और आप समझ लीजिए उसमें 4% हिस्सेदारी दो घराने के पास में। आप कहां से, आप महंगाई की बात करते हैं, आपने बोला कि किसान को अगर 1,50,000 रुपया अगर कर्जा लिया हुआ, फिर बैंक उसके पास जाती है, पुलिस जाती है, कुर्की जब्ती होता है, उसका मोटरसाइकिल, घर, ट्रैक्टर जो है उसका, जमीन को बेचाने के लिए, और आपने पूरा 18,556 करोड़ रुपया वाइप आउट कर दिया एनपीए का। किसका? बड़े बड़े उद्योग घरानों का, आपके मैक्सिमम जो लोग भागे हुए हैं, आप उसका प्रावधान बजट में तो आपको यह भी बताना होगा ना। आज आप बहुत अच्छे से बोल रहे हैं कि हमने यूपीए काल से एनपीए का जो है हमारा रेशियो बहुत अच्छा हो गया, आपने पूरे कर्जा को ही माफ कर दिया, तो स्वाभाविक आप पेपर में दिख रहा है। ये सारा बजट जो है ना पेन एंड पेपर का चीज है, ये पूरे आने दीजिए, फिर मैं आपके पेन एंड पेपर से निकल के हम एक सिंपल भाषा में अगर अपने दर्शकों को ये समझाना चाहें कि भाई ठीक है, सरकार ने तो अनाउंस कर दिया कि 2,40,000 करोड़ रुपए रेलवे को दिए जा रहे हैं, और हमारा स्टेट झारखंड सबसे बड़ा रेवेन्यू जनरेटर है रेलवे सेक्टर की अगर हम बात करें, तो उसके हिस्से आया क्या, ये हम पब्लिक को क्या बताएं? मैं थोड़ा सा और आपको जो चीज आप जानना चाहिए, जीएसटी का हमारा हिस्सा आज तक नहीं मिला, कोयला का, माइंस का रॉयल्टी हमारा झारखंड का नहीं मिला। उसके बावजूद भी झारखंड ने, जब रघुवर दास की सरकार ने छोड़ के गए थे, तो हेमंत सोरेन जी के नेतृत्व में जो सरकार है उसने अपने कर्मचारियों को वेतन के साथ साथ जिस तरीके से कोरोना काल में हम लोगों ने काम किया और झारखंड को आगे बढ़ाने ले जाने का काम किया, उसको देखने की जरूरत है। आप हमारा कुछ मत कीजिए, हमारा रॉयल्टी का पैसा दे दीजिए, हमारा जीएसटी का हिस्सा हमको दे दीजिए, आपको सबसे बड़ा झारखंड आपको रॉयल्टी से रेवेन्यू दे रहा है। आप क्या कर रहे, क्यों झारखंड को? सिर्फ रेलवे नहीं, देखिए मिनरल्स है हमारे यहाँ, सब कुछ है, उसके बाद भी अगर हम झारखंड के पर्सपेक्ट से देखें तो शायद अभी तक जो बातें सामने आई है, एक जनजातीय डेवलपमेंट की बात करें आप, विकास की बात करें, तो 15,000 करोड़ झारखंड को कितना हो सकता है कि आपने छत्तीसगढ़, उड़ीसा और झारखंड के लिए किया, इसलिए कि तीनों स्टेट झारखंड के हिस्से कितना आया? कुछ कहना चाह रही हैं अंशु जी, कुछ कहना चाह रही हैं, कहिए अंशु जी। देखिए आरती जी, इसमें बहुत सारी बातें तो कुछ बेनिफिटेड भी है झारखंड के हिसाब से, लेकिन ऐसा भी है कि उद्योग धंधों के हिसाब से यहाँ पर कुछ सोचा नहीं गया है। बहुत सारे उद्योग धंधे हैं, कारखाने हैं, जो जिनके रिवाइवल के लिए किसी तरह की बजट की घोषणा नहीं की गई है। तो हर चीज केंद्र सरकार नहीं करेगी ना, एचएससी को ही देखिए, राज्य सरकार को भी देखना पड़ेगा, राज्य सरकार को ही देखना पड़ेगा, ये जरूरी है। लेकिन इसके अलावा जो एचएससी है, ये तो केंद्र का चीज है, लेकिन उस पर कितनी ध्यान दे पा रही है, क्या बजट के रिवाइवल के लिए भी कोई प्लान हो, उसमें नहीं पाया। उसके बाद विद्यालय की भी जो यहाँ चले रहे हैं, और कुछ अलग से एकलव्य विद्यालय संचालित होने की बात की, लेकिन मात्र झारखंड में 7 एकलव्य विद्यालय है। उसके अलावा यहाँ पर देखा जाएगा शिक्षकों के ये के लिए स्थापना के लिए किसी तरह के बजट की घोषणा इसमें नहीं की गई है। एजुकेशन सेक्टर में थोड़ी सी निराशा हुई है। काफी लंबे समय से कई एक सरकारें यहाँ आई और सभी का ये बात रखा गया यहाँ कि IIT हो, है ना, जो कि बच्चे बाहर जाते हैं पढ़ने के लिए। देखिए एयरपोर्ट्स की बात हुई थी अंशु जी, एयरपोर्ट 50 नए एयरपोर्ट बनेंगे, लेकिन फिर वही सवाल है ना कि झारखंड के हिस्से में कितने? अभी सिर्फ 3 एयरपोर्ट्स हैं हमारे पास, लेकिन ये जो 50 नए अनाउंसमेंट हुए हैं उसमें झारखंड के हिस्से में कितने हैं भाई, ये भी तो क्लियर हो पहले। अभी तो सिर्फ कागजों पर जो चीजें उकेरी गई हैं, और जैसे कि वित्त मंत्री ने कहा भी कि जो पहले चीजें उकेरी गई थी उसी को पूरा करने की कोशिश की जा रही है। हम लौटेंगे, बातचीत हमारी जारी रहेगी। हमारे साथ सहयोगी शाहनवाज जुड़े हैं चैप्टर भवन से। शाहनवाज, जब हम जा रहे थे अपने गेस्ट पैनल के पास, उसके पहले मेरा एक छोटा सा सवाल था कि डॉक्टर साहब ने ये कहा कि ये फ्यूचरिस्टिक बजट है, किस सेक्टर में भविष्य के लिए ऐसा आवंटन किया गया है जहां से हम ये देखें कि इसका रिजल्ट बहुत दूरगामी जो है अच्छे परिणाम आने वाले हैं? जरा ये चीज समझाएंगे तो जो आम जनता है, जो आम दर्शक है, वो समझ पाएंगे अच्छे से। अगर हम
बात करें बजट की, बजट किन हालात में पेश हो रहा है, आप श्रीलंका के हालात देखें, आप पाकिस्तान के हालात देखें, जहां एक बेसिक चीज आटा खाने के लिए लोग लंबे लाइनों में खड़े हैं, और हमारा देश जो है पांच बड़ी अर्थव्यवस्थाओं की श्रेणी में एक अच्छे मुकाम पे खड़ा है। हमारे यहाँ कोई इनस्टेबिलिटी नहीं है, हमारे यहाँ कोई सैलरी संकट नहीं है, हमारे यहाँ ठीक है झारखंड में कुछ समस्याएं हैं, एचईसी को एड्रेस करना चाहिए था, लेकिन ये नेशनल बजट है, हमको याद रखना चाहिए कि ये राष्ट्र का बजट है। इसमें स्पेसिफिकली ये नहीं कहा जाएगा कि झारखंड को ये मिले या इसको ये मिले। हाँ, हम ये सवाल जरूर पूछ सकते हैं कि महिलाओं को क्या मिला, तो महिलाओं की प्रतिनिधित्व करने वाली एक चैम्बर सदस्य हमारे साथ है, आप बताइए कि महिलाओं को क्या मिलता हुआ देश। महिलाओं को बहुत कुछ मिला है, अगर हम सारे पर्सपेक्ट से देखें तो बहुत कुछ मिला है, लेकिन स्कीम वाइज चले तो एमएसएमई की जो रिफंड स्कीम आई है उसमें मैंने खुद सर्वे किया था, उसमें बहुत सारे मेरी फ्रेंड्स भी महिलाओं का, उनका स्मॉल स्केल इंडस्ट्री बंद हो गया था ड्यूरिंग कोविड, तो अब वो जो रिफंड का हुआ है उसमें सारे चालू हो जाएंगे, वो बहुत अच्छी बात है। दूसरा है कि हमें इंस्पायर किया जा रहा है सेविंग के लिए, सेविंग अकाउंट्स का या सेविंग फंड के लिए जो उन्होंने 2% का इंक्रीमेंट दिया है वो बहुत अच्छा है कि हम खर्च ना करें और हम सेविंग करें। थर्ड है कि सोना उन्होंने महंगा जरूर किया, एक तरह से लग रहा है कि हमारे हॉबीज को उदासीन किया गया है, लेकिन दूसरी तरह से देखा जाए तो उसको इंस्पायर किया गया है कि आप उसको इन्वेस्ट करें, आप सोने में खर्च ना करके गोल्ड सॉवरेन में इन्वेस्ट करें, जिससे आपको रिटर्निंग अच्छा मिल जाए, उसका रिटर्निंग बहुत अच्छा है और सेफ है, सेफ इन्वेस्टमेंट है। थर्ड है कि आप जो भी फार्मास्यूटिकल डिपार्टमेंट में, जैसे मैं मेडिकल इक्विपमेंट का ट्रेडिंग करती हूँ और पाउडर भी मैन्युफैक्चर करती हूँ, तो मेरे लिए बहुत फायदा है कि फार्मास्यूटिकल को पीपीपी मॉडल में लाया जा रहा है, जहाँ हम पहले चाहते थे कि इन्वेस्ट करें और नहीं कर पाते थे, पर अब हम कर सकते हैं, हमारे लिए एक और रास्ता खुल गया है, तो दैट्स गुड। ओवरऑल ये बहुत अच्छा है बजट, और वो महिला हो या पुरुष हो दोनों के लिए बहुत इंस्पायरिंग है। एक रेखा खींचने की कोशिश की गई है आरती, जो प्रोग्रेस करने वाले सेक्टर है, जैसे आप देखिए जमाना क्या है, ये जमाना ये है कि ग्रीन एनर्जी की तरफ बढ़ा जाए, बिजली पर कोयले पर आत्मनिर्भर, तो उसमें बजट पंप किया है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, डाटा साइंस, इन सब चीजों का फ्यूचर है, इस पर पैसा पंप किया जाएगा। हर यूनिवर्सिटी में 5G का जो अब देखिए 5G की बात आ गई, ये फ्यूचर का एक बहुत बड़ा प्रोग्रेसिव सोर्स है, ये स्ट्रिंग है, इसी पर चल के देश की युवा प्रगति करेंगे। हम हर के हाथ में एक ऐसा एक गैजेट होगा जिससे बहुत वाइड प्रोस्पेक्टिव में वो काम कर सकेगा। उसके लिए 100 सेंटर बनाए जाएंगे, जहां एप्स बनेंगे, जहां से लोगों को सुविधाएं होगी, तो ये फ्यूचरिस्टिक बजट इसीलिए इसको कहा जा रहा है। हालांकि कुछ चीजें हैं इसमें जो चुनाव का कोई भी इशारा करती है, चुनाव से लिंक करती है, एक आध चीजें रहती है और वो रहेंगी, उससे तो कोई इनकार ही नहीं कर सकता, जैसे मुफ्त अनाज की योजना अगले एक वर्ष तक जारी रहेगी, हो सकता है कि अगला बजट आए तो उसको और एक्सटेंड कर दें। इसके अतिरिक्त अगर हम देखते हैं तो अगर पर्यटन की हम बात करते हैं तो देश का जो 50 अनछुआ पर्यटन स्थल है, तो कई पर्यटन स्थल झारखंड के भी उसमें आ सकते हैं, ऐसा नहीं है। हमारे यहाँ भी पर्यटन स्थलों की, हो सकता है कि एक दो का चयन अगर हो जाए राष्ट्रीय स्तर पर, उसको विकसित करने की योजना बने, तो उसका फायदा झारखंड को होगा। अगर बात रेलवे की करें, 2,40,000 करोड़ रुपए अगर रेलवे को दिए जाएंगे तो जाहिर है ये पटना और रांची के बीच में वंदे भारत एक्सप्रेस जरूर चलेगी, जो 4 से 5 घंटे में पहुंचाएगी, कलकत्ता और रांची के बीच में जरूर ट्रेनें मिलेगी, और जो हमारे नए नए प्रोजेक्ट चल रहे हैं पूरे झारखंड में, अब रेलवे का विस्तार हो रहा है, ये सब। हाँ, एक बहुत ही पॉइंट की बात है जो कल चैम्बर भवन ने उठाई थी, वो ये कि हमारा कंट्रीब्यूशन 40% का है माइंस एंड मिनरल्स के प्रोडक्ट का, और हमें मिलता कितना है, हमें मिलता है बिल्कुल 28 राज्य हैं, तो नीचे से 25वें पायदान पर है, नीचे से तीसरा पॉइंट है हमारा हर चीज में शेयर होने का। ये एक ऐसा विचार है जो आज के दिन झारखंड से जुड़ी हुई पार्टियां, झारखंड से जुड़े हुए लोग, झारखंड से जुड़े हुए पत्रकार, झारखंड ये सवाल इसलिए कर रहा है ना कि झारखंड के लिए क्या है,
क्या इस बजट में झारखंड को ध्यान में रखा गया? आप मिनरल्स की बात कर लें, आप जिस तरह से आप बता रहे हैं चैंबर्स ने ये कहा कि उनका योगदान कितना परसेंट रहता है, आप रेलवे रेवेन्यू जनरेशन की बात कर लें, इन सब में पहले पायदान पर होने के बावजूद हमें जब आवंटन की बात आती है तो हम कितने नंबर पे हैं? अंतिम से तीसरे नंबर पे। तो ये चीजें, ये लगता है कि कहीं ना कहीं जो बातें अभी धीरज दुबे कह रहे थे, जेएमएम ये आरोप शुरू से लगाता रहा और अभी भी ये कह रहे थे कि ये डिस्क्रिमिनेशन है, केंद्र सरकार हमेशा सौतेला व्यवहार करती है, क्यों धीरज जी? बिल्कुल, और अभी उन्होंने कहा कि 40% का योगदान है, लेकिन जब देने का मामला आता है तो अंतिम से तीसरे पायदान पे हम आ जाते हैं। और जो भविष्य की बात कर रहे हैं कि फ्यूचर की बजट है, मैं पूछना चाहता हूँ कि चलिए आपकी बात पूरी करेंगे, रघुवर दास कुछ कह रहे हैं, मैं आपकी बात पूरी करूंगी, सीधे चलते हैं बीजेपी दफ्तर, रघुवर दास क्या कह रहे हैं सुनते हैं। मैं भारत सरकार के वित्त मंत्री माननीय सीतारमण जी ने जो 2023 और 24 का बजट पेश किया, यह बजट विकास को तीव्र गति देगा, यह बजट रोजगार के अवसर बढ़ाएंगे, यह बजट गांव, गरीब, मजदूर, किसान, महिला को सशक्तिकरण करेगा। और एक शब्दों में अगर इस बजट को हम कहें तो 2023-24 का बजट आत्मनिर्भर भारत वाली अर्थव्यवस्था का बजट कहा जा सकता है। तो अमृत काल में जो अमृत बजट पेश की सीतारमण जी ने, यह दर्शाता है देश के आत्मविश्वास और दर्शाता है, और देश लगातार मोदी जी के नेतृत्व में आत्मनिर्भर की ओर बढ़ता जा रहा है। तो आत्मनिर्भर भारत बनाने में ये बजट बहुत ही सही दिशा में, एक बजट के माध्यम से हम आत्मनिर्भर भारत की ओर बढ़ सकते हैं। इसके लिए श्रीमती सीतारमण जी, वित्त मंत्री जी और माननीय प्रधानमंत्री जी को बहुत बहुत बधाई। मैं निश्चित रूप से जो मजदूर क्लास और जमशेदपुर या झारखंड एक औद्योगिक राज्य है, जमशेदपुर मजदूरों का शहर है, आदितपुर, गमरिया या राज्य या देश के जो मजदूर तबके के जो वर्षों से मांगती कि हमारा स्लैब का दायरा बढ़ाया जाए, तो आज श्रीमती सीतारमण जो वित्त मंत्री है, मजदूरों को अभी दर्द को समझा और आज स्लैब उन्होंने 7 लाख तक बढ़ाया। इसके लिए भी जमशेदपुर सहित तमाम देश भर के मजदूरों की ओर से उनको बहुत बहुत बधाई, माननीय प्रधानमंत्री जी को भी बहुत बहुत बधाई। आपको मैंने रोका था, इसलिए रोका था कि शायद आपके जो जवाब हैं वो इनके सारी बातों से शायद कंप्लीट हो पाए। अब कहिए क्या कह रहे थे आप? देखिए रघुवर दास जी इतने उत्साहित नजर आए कि वित्त मंत्री का नाम ही भूल जा रहे हैं। खैर मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो ये फ्यूचरिस्टिक बजट कहा जा रहा है, तो मैं बात करना चाहूंगा कि आपको याद होगा आरती जी की ये चर्चाएं होती थी, शब्दों का माया जाल इस तरह से पेश किया जाता है हर बार कुछ कुछ शब्दों को, ऐसा लगता है कि जैसे अब भारत को 2014 के बाद ही भारत बना है और यहां से ही अब जो है स्वर्णिम काल शुरू हुआ है, जहां देश में सुई बनाने के साधन नहीं थे, आज देश इतनी प्रगति कर गई है। मैं पूछना चाहता हूं कि स्किल इंडिया प्रोजेक्ट का क्या हुआ? नमामि गंगे का फंड यूज नहीं कर पा रहे हैं, स्मार्ट सिटी पर इतना बड़ा हंगामा खड़ा किया गया कि स्मार्ट सिटी बनाएंगे, आज स्मार्ट सिटी का क्या हाल है? और अभी मजदूर की बात कर रहे थे रघुवर दास जी, किसान की बात कर रहे थे। आत्मनिर्भर भारत तभी बन सकता है जब यहाँ के गांव समृद्ध होंगे, और गांव तभी समृद्ध हो सकता है जब किसान समृद्ध होंगे। किसानों के लिए बजट में क्या किया गया? किसानों के लिए कोई प्रावधान नहीं दिया गया। मजदूर कोरोना काल में 26 करोड़ लोग जो है गरीबी रेखा के नीचे चले गए, आप अगर गरीबी रेखा सूचकांक में भारत का और स्थान घटा है, तो ऐसे में निचले तबके के लोगों के लिए आपने क्या किया? आप अनाज मुफ्त में देखो उसका ढिंढोरा पीटता है, ये तो शर्म की बात है कि आप 80 करोड़ 130 करोड़ की आबादी में 80 करोड़ आपके यहाँ गरीब है। और हमारे विनय जी बहुत अच्छी बात बोल रहे थे कि दो उद्योगपति के हाथ में पूरे देश की इकोनॉमी का बहुत बड़ा भंडारण है, और उसके बाद 80 करोड़ लोगों को हम मुफ्त अनाज देकर उसका ढिंढोरा पीट रहे हैं, ये शर्म की बात है हम लोगों के लिए कि आज 2023
आजादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं। शब्द शब्द ऐसे ऐसे गढ़े जाते हैं जिसको सुनकर जनता को लगेगी कितना बड़ा काम हो रहा है, लेकिन वाकई जब आप जाएंगी, जब उसका डेटा पर देखेंगी, तो आपको लगेगा कि नहीं, भारत नीचे की ओर किस तरह से भारत को ले जाया जा रहा है। और कॉरपोरेट को अभी 50 हवाई अड्डे बनाने की बात कही जा रही है, 50 हवाई अड्डे तो बन जाएंगे, लेकिन उस 50 हवाई अड्डे बनने से और हवाई जहाज में कितने हमारे झारखंड के जो आदिवासी मूलवासी हैं, जो गरीब तबके लोग हैं, कितने उस पर यात्रा करते हैं। ट्रेन की टिकटें को सस्ता नहीं करना, उनको महंगा कर देना, तो मूलभूत चीजों पे जो है भारतीय जनता पार्टी केंद्र सरकार को हवाई सफर करेंगे, कहां हवाई सफर कर पाए। कोरोना काल में तो माननीय मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन जी ने हवाई के जहाज के माध्यम से मजदूरों को झारखंड लाया था, तो हवाई चप्पल वालों को असल में हवाई जहाज में बैठाने का काम माननीय मुख्यमंत्री जी ने कोरोना काल में किया। प्रधानमंत्री जी तो बोलने में तो आगे है, बोलते हैं तो ऐसे ही थोड़ी बोला गया था कि इस साल बजट में मेरे पास डेटा क्लियर नहीं था, इसलिए मैंने आपको उस वक्त टोका नहीं। 20 लाख करोड़ तक का ऋण बांटने का लक्ष्य रखा है सरकार ने इस साल किसानों को, इस बजट, इस वित्तीय वर्ष में। विनय जी, 20 लाख करोड़ तक का ऋण बांटने का रखा गया आरती जी, लेकिन ये भी तो उसमें प्रावधान लगा दिया जा रहा है कि जो केसीसी ऋण ले लेता है उसको आप पीएम आवास लेने के लिए आप योग्य नहीं है, तो कंट्राडिक्शन हो जाती है इनकी योजनाओं में, और इनका जो इनको इनकी योजना जो है वो कंट्राडिक कर जाती है आपस में। एक योजना का लाभ लेने के लिए दूसरे योजनाओं के जो नियम कानून है उसको पूर्ति करने में जो है किसान पिछड़ जाते हैं। यानी कि ध्यान देने की जरूरत है, ए में चल रहे हैं तो बी में जाने का आपके पास कोई रास्ता नहीं, रास्ता नहीं होता, सारे रास्ते बंद है, आप ए में ही चलिए। विनय जी, देखिए निश्चित रूप से किसानों का जो आपने बताया कि ऋण देने के लिए, बड़े किसानों को फायदा मिलेगा, बड़े किसानों का। लेकिन किसान कौन हो सकता है, मैं भी हो सकता हूँ किसान, मेरी जमीन है, मेरी खेती है, तो मैं भी किसान हूँ, कहीं दो मत नहीं कि मैं भी किसान हूँ। लेकिन आप वो देखेंगे असल में जो गरीब किसान है, जब राहुल गांधी जी ने कोरोना काल में बोला तो 6000 रुपया पर ईयर आपने डायरेक्ट ट्रांसफर किया किसानों के, मोदी जी ने किया। हम बजट में उम्मीद लगाए थे कि अगर आपको सही में लग रहा है कि 80 करोड़ जनता जो है इस देश की भूखी है, हम अनाज दे रहे, तो कम से कम 18000 रुपया, आप 47 रुपया कुछ पैसा जो है पर डे के हिसाब से जो है आप उनके खाते में डाल रहे हैं, तो आप क्यों नहीं उसको बढ़ा कर करके 18000 कर देते, कि कम से कम फौरिक राहत जो इसको बोलते हैं, घर तो नहीं चलेगा, नहीं 5 किलो के अनाज में किसी का घर चलेगा, 5 परिवार में आप ढिंढोरा तो पीट रहे हैं, 80 करोड़ को मैंने फिर बढ़ा दिया, 5 किलो अनाज मात्र मिलता है उसमें, ये मैं नहीं कर रहा हूँ, आप भी जानती है कागज पे है, और उसमें सही मायने में कितना मिलता है, कितना खा जाती है, बहुत मुश्किल है कहना। लेकिन देखिए इसी के लिए जैसे आपने कहा कि मिलता किसे है, इन्हीं सब चीजों को लेकर शायद जो एग्रीकल्चर एक्सेलरेटर फंड की जो वो जो स्कीम लाया गया है, शायद इसी के लिए, ताकि ये जो उद्योग है और जो कृषि है वो दोनों सेक्टर मिलकर आगे बढ़े। मैं थोड़ा सा अध्ययन करता हूँ इन सब चीजों में, मैं जानकारी रखने का प्रयास करता हूँ। जी जी, मुझको ऐसा लगता है कि जब तक देश में कुटीर उद्योग को बढ़ावा हम नहीं देंगे, हम आम जनता को रोजगार से नहीं जोड़ेंगे, तब तक किसान को, गरीब को आत्मनिर्भर हम नहीं बना सकते। इसकी पहल करनी होगी कि हम कैसे कुटीर उद्योग को जोड़े, कुटीर उद्योग बनाएंगे तो हमारे कुटीर उद्योग जब चलेंगे तो 10 आदमी, 5 आदमी, 12 आदमी, 14, अब छोटे छोटे, अब देखिए ना, आप चले जाइए गुजरात में जिसके मुख्यमंत्री रहे प्रधानमंत्री जी, आप वहां चलिए, आप छत्तीसगढ़ चलिए, वहां पर हमारा जो दोना बनता है उसको पूरा तरीका से गांव-गांव में एनजीओ के माध्यम से या सरकार में करवाना चाहिए। जो जिन छोटे किसानों की आप बात कर रहे हैं ना, जिन कुटीर उद्योग की आप बात कर रहे हैं, इन्हीं के लिए ये जो मोटे अनाज है, जो अन्य योजना की बात हो रही है, उन्हीं को बढ़ावा देने के लिए एक नए स्टार्टअप की भी शुरुआत करने की बात कही है सरकार। कौन करेगा मैडम, नहीं कर पाएगा आरती जी, स्टार्टअप कौन करेगा, स्टार्टअप वही करेगा ना जो एक जगह पे खड़ा है। स्टार्टअप वो किसान और गरीब हमारे नहीं कर रहे, अभी मित्र ने बोला हवाई चप्पल वाले, आपने जो जिक्र किया हवाई चप्पल वाले नहीं प्लेन में बैठ सकते, उनको हमको समृद्ध कैसे बनाना, ये बहुत इम्पोर्टेंट, इसमें सरकार ने क्या सोचा है ये उनको बताना पड़ेगा। मतलब शुरुआत नीचे तबके से करनी होगी, तभी वो अमीर है, बहुत अमीर होंगे, जो वो अमीर कितने परसेंट है, 10%, जो गरीब है वो डाउनवर्ड चले गए, आप समझ लीजिए क्या स्थिति है। कोरोना काल में जो आया, चलिए सब लोगों ने मिलजुल के पूरे देश ने
इस समय को सबने सबने मिलकर हाँ, हाँ। और मिलकर करके क्या उसमें झारखंड नंबर एक रहा, नंबर एक रहा। ये तो ये तो बात हेमंत सोरेन जी और बंडा गुप्ता रामेश्वर राव तीनों को बधाई के पात्र और आलमगीर साहब सबको देना चाहिए कि उन्होंने मिलजुल के जो सरकार के पूरे मंत्रिमंडल ने हेमंत सोरेन जी के नेतृत्व में किया, आम जनता भी। और हेमंत सोरेन जी जो प्रयास कर रहे हैं कि पूरे झारखंड को हम कैसे करें, आज खतियानी जोहार यात्रा निकाले तो कोई ढिंढोरा नहीं पिट रहे, अपनी बातों को बता रहे हैं, अपनी उपलब्धियां बता रहे हैं। तो उपलब्धियां से भारतीय जनता पार्टी यही तो बीजेपी जब ये कर रही है तो आप सवाल उठाते हैं। मैं बीजेपी पे कभी मैं बीजेपी से सिर्फ इतना पूछना चाहता हूँ, मैं सवाल आप आए, आप 20 साल में कितना साल राज किए, रघुवर दास जी अभी बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, मैं जानना चाहता हूँ 22वां साल है, 23वां साल स्टार्ट हो गया, झारखंड बने हुए, आपने कितना साल किया यहाँ पे राज, उसका ढिंढोरा पीटने के लिए अमित शाह जी देवघर आएंगे क्या, साहेबगंज जा रहे हैं, बताएंगे कि हमने क्या क्या कमियां की है, हमने कैसे मूलवासी और यहाँ के लोगों को आदिवासियों को ठगा है, क्या हम आदिवासियों के विकास के लिए कोई योजना लाए, आज आप बहुत बड़ी 15,000 करोड़ रुपए आदिवासियों के विकास के लिए आप डालने की बात करें, कहां है, क्यों नहीं आप अपने कार्यकाल में यहाँ के आदिवासियों को उत्थान का काम किया, ये सिर्फ हमारी और हेमंत सोरेन की जिम्मेदारी थोड़ी है। चलिए अंशु जी कुछ कह रही थी, उनका भी सुन लेते हैं क्योंकि अभी और हमारे साथ सहयोगी भी जुड़ेंगे। अंशु जी किस बात को लग रहा था कि हाँ विनय सिन्हा जी कह रहे थे और आप सोच रहे थे कि उनका जवाब दिया जाए, बताइए। बहुत अच्छा इसमें इन्होंने तर्क रखा, वो काफी सराहनीय लगा, लेकिन इसमें एक चीज बहुत गौर करने वाली बात है, खेती किसानी पर तो बजट आ रहे हैं है ना, और साथ में कुछ स्टार्टअप की भी बात की जा रही है, लेकिन एक तरह से अभी जैसे रघुवर दास को हम लोगों ने सुना है ना, ये आत्मनिर्भरता के क्षेत्र में बनाने वाला बजट है ना, आत्मनिर्भरता के क्षेत्र में बनाने वाला बजट भारत का है, लेकिन कहीं ना कहीं से हम एक साल के लिए अनाज मुक्त कर दे रहे हैं है ना, तो यहाँ पर खेती और किसान वर्ग के लोगों के लिए जो यहाँ पर झारखंड का एक बहुत बड़ा मुद्दा है और भी स्टेट में हो सकते हैं, सिंचाई के लिए किस तरह का स्टार्टअप शुरू किया जा रहा है, आज भी 8 महीना यहाँ बेकार पड़ा रहता है चीजें है ना, उस पर तो किसी तरह की सरकारों ने नहीं सोचा है, ना राज्य सरकार ने अपने संसाधन को इसके लिए पहल किया है और ना तो केंद्र सरकार के द्वारा, दोनों बैठे हुए देखिए जो पार्टनरशिप में सरकार चला रहे कांग्रेस जेएमएम दोनों है यहाँ पे, किसानों के लिए सही मायने में बहुत हेमंत सोरेन सरकार ने किया, बादल पत्र लिख दी इसकी 2-3 दिन पहले उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सारी चीजों का, इसमें कहीं दो मत नहीं है, एक अच्छा सा डिस्कशन बहुत लंबा हो सकता है, एक जवाब देना चाहूंगा सुना धीरज जी, ये बात मैं इसलिए बीच में आप लोगों को रोक के बोल रही हूँ क्योंकि पैक्स का जिस तरह से रवैया रहा उसकी वजह से किसानों को क्या कुछ झेलना पड़ा, ये ना आप छुपा सकते हैं ना आप छुपा सकते हैं, ठीक है, और इसकी वजह से किसानों को कितना कुछ झेलना पड़ा है, बिचौलिए कितना खा गए, किसान बर्बाद हो गए, हम इस पे चर्चा करेंगे। हमारे साथ सहयोगी अजय लाल जुड़े हैं बीजेपी दफ्तर, एक बार रुक कर लेते हैं, वापस लौटेंगे अपने गेस्ट पैनल के पास। अजय, बीजेपी उपलब्धियां गिना रही है, ये कह रही है कि ये आत्मनिर्भर भारत का बजट है, लेकिन सत्ता पक्ष भी हमारे साथ जुड़ा हुआ है, वो सिर्फ ये कह रहा है कि सिर्फ कागज और कलम पे उकेरा गया ये बजट है। जनता पार्टी के नेताओं से आप यही उम्मीद करेंगे कि वो बजट की तारीफ करेंगे, लेकिन पूरे बजट में मुझे झारखंड कहीं दिखाई नहीं पड़ा। एमएसएमई की विकास की बात हो रही है कि छोटे और मझोले उद्योग को हम ज्यादा से ज्यादा उन्हें विकसित करेंगे, लेकिन आप ज्यादा दूर नहीं जाए, जो भारी उद्योग कारखाना था हमारे रांची में एचईसी, हमारे साथ कुछ लोग हैं जानकार हैं, सबसे पहले मैडम झारखंड दिखाई पड़ा इस बजट में। देखिए वैसे आप बोलिए तो झारखंड को हम जब आदिवासियों को जो 15,000 करोड़ रुपए के पैकेज की बात करते हैं, एकलव्य विद्यालय की बात करते हैं, तो उसमें झारखंड तो कहीं ना कहीं पूरा ही है, बल्कि मैं कहूंगी 30,000 करोड़ रुपया कोयले का रॉयल्टी बाकी है केंद्र पर, 1 रुपया भी देने की बात हुई अभी तो नहीं हुई, लेकिन अभी बजट का जो आप जब एनालिसिस पे आएंगे तो कुछ ना कुछ और निखर कर इसमें आएगा। और महिलाओं की अगर हम बात करें तो 7 लाख रुपए जो इनकम टैक्स की छूट है उसमें महिलाएं भी आती है ऑब्वियसली, अगर हम तो उसमें जिस तरह से छूट दी गई है वो भी महिलाएं उसमें आती है, उसी तरह रोजगार सृजन में जिस तरह से प्रतिबद्धता है सकते हैं, ये भले ही फेमिनिज्म का हिस्सा हो लेकिन ये सवाल इनसे जरूर पूछा जा सकता है कि पहले जब टैक्स स्लैब में बदलाव होता था तो महिलाओं को छूट ज्यादा दी जाती थी पुरुषों के मुकाबले। हमारी एंकर आरती पूछ रही है कि पहले जब टैक्स स्लैब में छूट होता था तो महिलाओं को ज्यादा रियायत दी जाती थी, इस बार नहीं हुआ तो ज्यादा रियायत में सब ओवरऑल जब 7 लाख पर हम आए हैं तो उसे महिलाओं को 9 लाख होना चाहिए था। जी ऐसा जब हम बात कर रहे हैं, हंस रही है, क्यों मुस्कुरा रही है आप? इसका ये मतलब है अमृतकाल का जो बजट है उसमें
दिल जो हाथ रख के बोलिए झारखंड दिखाई पड़ा। बिल्कुल झारखंड पूरे देश के लिए है, तो झारखंड उसमें कहाँ छुप जाएगा क्या, वो तो झारखंड के लिए भी है। जोनल कार्यालय मांगा जा रहा था, विशेष पैकेज मांगा रहा था, एचईसी का उद्धार वो मांगा जा रहा था, सारा कुछ उसमें ये से हो जाएगा। अभी इस ये तो नहीं बोला गया बिल्कुल। सर आप लोग जानकार हैं, आपसे जनरल ईमानदारी से सवाल पूछ रहे हैं कि झारखंड दिखाई पड़ा सर आपको? मैं बिल्कुल दिल पे हाथ रख के बोलता हूँ, इस बजट में झारखंड दिखाई पड़ा है। दो प्रमुख बिंदु, सबसे पहले शिक्षा का विकास। अगर शिक्षा का विकास है तो शिक्षा झारखंड में भी आएगी, झारखंड के बच्चे भी पढ़ेंगे, झारखंड के बच्चे पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं सोशल और इकोनॉमिक जो डेवलपमेंट होगा वो झारखंड में उसका असर बखूबी दिखेगा। साथ साथ एकलव्य विद्यालय, एकलव्य विद्यालय के साथ ट्राइबल बेल्ट को 15,000 करोड़ रुपए, रेल, रोड, इन सबका कहीं ना कहीं समग्र विकास झारखंड में देखने को जरूर मिलेगा। हमारे साथ कुछ और लोग हैं, ऐसे आ जाइए थोड़ा सा। वही सवाल मेरा फिर आपसे है, ईमानदारी से सवाल, ईमानदारी से जवाब, एचईसी पर क्यों ध्यान नहीं दिया गया? इसका हमारे झारखंड के सभी क्षेत्र में, हमारे एग्रीकल्चर के क्षेत्र में, एग्रीकल्चर के क्षेत्र में, इवन वेटनरी का क्षेत्र में, हर एक क्षेत्र में कहीं ना कहीं ये झारखंड तो आएगा ही। आज आदिवासियों के लिए भी जो पैकेज का ऐलान किया गया है वो क्या झारखंड से बाहर है क्या? ये झारखंड के लोगों को उसका राहत मिलेगा। और जो ये में से कितना नंबर देंगे इस बजट को? इस बजट को मैं 9 नंबर दूंगा। 1 नंबर क्यों काटेंगे? मतलब कुछ और भी मतलब उम्मीद थी तो लोग को। ठीक है, आपने जो बोला कि शुक्ला भी हमारे साथ है, सोलहवीं यूनिवर्सिटी के शिक्षक है, कितना नंबर 10 में से? देखिए ये समावेशी बजट है। अरे सर समावेशी मत समझाइए, 10 में से कितना नंबर? देखिए बजट का स्कोरिंग अलग अलग नजरिए से करना पड़ता है। हर एरिया क्या हमारा नजरिया ये है कि आज की जो परिस्थितियां हैं, जो आज के वैश्विक परिदृश्य में भारत की जो इकोनॉमी है ये आज 10th पोजीशन से 5th पोजीशन का आया है, तो मैं इकोनॉमी के व्यू से, पॉइंट ऑफ व्यू से 3 मिड-टर्म स्कोर करूंगा। और खास करके अभी टैक्स स्लैब की जो बात हुई है, जो नौकरी पेशा लोग हैं उनका जो 5 लाख से टर्नओवर था उसको बढ़ाकर के 7 लाख का जो इनकम है उसमें टैक्स रिबेट दिया गया है, तो इस परिदृश्य में भी मैं 10 मिड-टर्म ये बजट को दूंगा। आप पॉजिटिव बोलेंगे, आपका ब्लड ग्रुप भी वो पॉजिटिव है, आप पॉजिटिव ही सोचेंगे, अच्छी बात है। अगर हम पॉजिटिव सोचेंगे तो हमारा देश पॉजिटिव जाएगा। आज यूथ को पॉजिटिव सोचने की आवश्यकता है, जब तक यूथ पॉजिटिव नहीं होगा तो देश की दशा दिशा नहीं बदलेगी, देश की इकोनॉमी नहीं बदलेगी, रूरल डेवलपमेंट से लेकर के सोशल डेवलपमेंट नहीं होगा। तो आज यूथ का माइंड सेट पॉजिटिव होने की आवश्यकता है और ये बजट पॉजिटिव की बात कर रहे हैं, लेकिन ये बजट कितना सोशली डेवलप्ड होगा ये तो आने वाला साल बताएगा। बने रहिए हमारे साथ, हम अपने गेस्ट पैनल के पास चलते हैं। विनय जी कुछ कह रहे हैं, विनय जी। अजय लाल जी ने बड़ा अच्छा प्रश्न किया एचईसी का। एचईसी में कभी 29,000 इंप्लॉयर्स जॉब करते थे और आज 2,800 से 2,900 और डेली वेजेस पे जो 3,000 के लगभग, हाँ, हाँ। वो भी आज साल भर से उनको पैसे नहीं मिल रहे हैं, साल भर से उनको पैसे नहीं मिल रहे हैं, डेली आंदोलित है। क्या यहाँ का 14 में से 12 सांसद को नहीं दिख रहा है झारखंड के भारतीय जनता पार्टी का है? और जो राज्यसभा के अध्यक्ष है, सांसद है और अध्यक्ष है भारतीय जनता, उनको एचईसी नहीं दिख रहा है? कि एक समय था कि एचईसी के पूरे पैसे से रांची का इकोनॉमिक चलता था। बिल्कुल, मैं याद है, मैं बहुत छोटा हुआ करता था, झोपड़ी मार्केट लगता था जहां पर पूरे रांची का लोग वहां से कपड़े खरीदने और अनाज खरीदने के लिए जाते थे। आज क्या बात है कि जब हम लोगों ने यूपीए के समय में सोनिया जी आई और बोली कि एचईसी का रिवाइवल होगा, एचईसी को रिवाइव किया गया तरीका, क्या हमारे पास? लेकिन चूंकि वहां तो जमीन दिख रहा है देश सरकार को, पीएसयू जितनी। लेकिन विनय जी एक बात से मैं सहमत नहीं हूँ आपकी, हर बात गर्व है कि एचईसी हमारे राज्य में है और एचईसी हमारे राज्य का हिस्सा है, ये बहुत गौरवान्वित करता है, चाहे एचईसी की बात कर लें हम या रिम्स की बात कर लें। लेकिन इन सबसे अलग अगर पिछले 20 साल में अगर हम देखें, राज्य की बात छोड़ दें, केंद्र में अगर 2014 से पहले तो कांग्रेस थी, कांग्रेस भी चाहती तो उस वक्त भी रिवाइवल हो सकता है। आपको सर मैं जानकारी देती हूं, 2005 से लेकर 2010 के पीछे बहुत सारे पैसे एचईसी को लाया गया, रिवाइव किया गया, सेना तक की जितने काम होते हाँ, थे, वो अभी भी होता है, अभी भी होता है, सारा काम मिला। हम बोलते हैं कि हमारा उद्योग है, मेरा मातृ उद्योग है, और आज का नहीं, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी जब औद्योगिकरण करने के लिए पूरे जा रहे थे तो एचईसी को आकर उन्होंने उद्घाटन किया था। मैं इस पे बात करूंगी। अजय कुछ कह रहे हैं, अजय शायद आपके पास कुछ खास जानकारी या कुछ लोग जो कहना चाहते हो बजट पर? नहीं, आरती
आरती आप पैनल से एक सवाल लीजिए कि इस देश की आबादी 125 करोड़ है, 80 लाख लोग आज भी मुफ्त का अनाज ले रहे हैं, क्या इसे अचीवमेंट माना जाए देश के लिए या फिर इस पर हम लोग अपनी छाती पीटें? पैनल पर ये सवाल आप मेरी तरफ से पूछिए। आपका सवाल सभी ने सुना है, धीरज जी पहले जवाब देने के लिए तैयार है, आप भी सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं धीरज जी, कहिए धीरज जी। बिल्कुल, अजय लाल जी ने तो जो संवाददाता है आपके, उन्होंने तो अभी भारतीय जनता पार्टी कार्यालय में रहते हुए भाजपा के नेताओं से जब पूछा कि झारखंड के लिए क्या है तो गोल गोल जवाब देते हुए दिखे, वाकई झारखंड को जो है उपेक्षित किया गया है। और मैंने इससे पहले ही आरती जी आपको बताया कि 80 करोड़ लोगों को मुफ्त राशन देने की बात की है और फूड सिक्योरिटी जो कांग्रेस की लाई हुई है, जो राइट टू फूड का कॉन्सेप्ट जो है कांग्रेस ने इस देश को दिया और उसमें आप 5 किलो हर महीने अनाज देकर उसका ढिंढोरा पीट रहे हैं, तो ये हमारा ड्रॉबैक है या हमारी उपलब्धि है, ये केंद्र सरकार को अवलोकन करने की जरूरत है और ऐसे में चेहरा चमकाने का जरूरत, पैनल पोस्टर में जो अपने आप को गिनाना कि हम 5 केजी जो है अनाज मुफ्त दे रहे हैं, ये हमारे लिए दुर्भाग्य की बात है। जब तक आत्मनिर्भरता की ओर की बात कर रहे हैं, आत्मनिर्भर कैसे बनेगा जब शिक्षा का बजट आप कम कर दीजिएगा, चिकित्सा का बजट कम कर दीजिएगा, कोरोना में हाय तो वह मच गया फिर भी आपको सबक नहीं मिली, इस बार भी चिकित्सा के बजट को घटा दिया गया है, जो आपका देश का भविष्य है नौजवान उनको शिक्षा के लिए आपने डिमांड हो रही थी कि आवंटन स्वास्थ्य क्षेत्र में हो रहा है उसे बढ़ाया जाए, उसे 1.5% से ज्यादा कम से कम 5% किया जाए, कोरोना में जो स्थितियां बनी नहीं किया उन्होंने, और अभी भी आपका हमारा देश जो है पूरी तरह से कोरोना से मुक्त नहीं हुआ, उसके बाद भी यह सबक जो है केंद्र की सरकार ने नहीं लिया। और हमारे युवाओं के लिए, जो युवाओं को आज निजीकरण के माध्यम से धकेला जा रहा है उनका शोषण के लिए, बड़ी बड़े उद्योगपति जो है उनको अपने कंपनियों में जॉब देकर उनका कम वेतन पे शोषण करने के लिए मजबूर कर रहे हैं, आज उनके लिए भी कोई प्रावधान नहीं किया गया, तो पूरी तरह से आज खेल जगत में आप जाइए, खिलाड़ियों के लिए मेरा सब भरा ये बजट है, तो पूरी तरह से शिक्षा चिकित्सा खेल सारे चीजों में नगण्यता इस बजट में दिखने के लिए मिली और झारखंड के लिए तो खासकर कुछ नहीं रहा। और मुख्यमंत्री जी अभी हमारे जो पैनल में साथ में विनय जी बैठे हुए हैं, छोटे उद्योग कुटीर उद्योग के लिए जो यहाँ प्रयास मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना से, दीदी बाड़ी योजना से माननीय मुख्यमंत्री जी कर रहे हैं, इसी का परिणाम। आप कांग्रेस की बात कर रहे थे कि कांग्रेस ने जो किया उसका ढिंढोरा अब बीजेपी पीट रही है कुछ इस तरह से, हम विनय जी आपका भी जवाब लेंगे और अंशु जी आपसे भी कुछ जवाब लेंगे हम कि महिलाओं के लिए बहुत कुछ खास नहीं रहा ये बजट, लेकिन पहले दिल्ली चलते हैं, सहयोगी अमर ने बातचीत की है प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर से, वो बजट को किस तरह से ले रहे हैं, कांग्रेस के नेता यहाँ बैठे वो भी जरूर सुनना चाहेंगे जी, सुनाइए क्या कुछ कह रहे हैं राजेश ठाकुर जी। बजट में क्या है इस तमाम मुद्दे पर बात करने के लिए मेरे साथ झारखंड कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर जी हैं। ये बजट कैसा है, किस तरह से है और किस तरह से आप लोग देखते हैं? देखिए, एक लाइन में कहा जाए तो बजट बोगस है, और जो पहले जिस तरह से अपने बजट को लोग अव्वल बताते थे उससे भी अव्वल बजट है। जिस तरह से बजट में प्रावधान किए जाते हैं, कहा गया कि 400 ट्रेनें वंदे मातरम खोली जाएंगी, 8 ट्रेनें खुली हैं, जो पीएम आवास था वो आधे पे है, जो सड़कें बनानी थी वो आधे पर है, तो ये किस तरह का बजट पेश करते हैं, अपने अपने बनाते हैं, अपने समझते हैं, लोगों की समझ से बाहर है। तो आप सैलरीड क्लास को देखिए किस तरह से झुंझुना पकड़ाया गया है, क्या बता रहे हैं समझ में नहीं आ रहा है कि भाई 5 लाख से 7 लाख कर दिया, अरे जो 750 टैक्स पेयर थे, करोड़ 7.5 करोड़ टैक्स पेयर थे, उसमें से आपने 50 लाख लोगों ने जो ऑप्ट किया है उसको आप बढ़ावा दे रहे हो, तो हमें लगता है कि सिर्फ और सिर्फ अपनी समझ से बजट बनाते हैं, जनता के बीच उसका कोई प्रभाव नहीं होता है, जनता को उसका कोई फायदा नहीं मिलता है। अभी बजट जस्ट आया है, उसको और देखने समझने की जरूरत है, और मैं समझता हूं कि जो झारखंड के लिए कोई विशेष बात हो वो नहीं दिखाई दी है। कहा गया है कि जो बजट में अगर देखेंगे तो बजट में आदिवासियों के लिए कुछ बातें कही गई है, तो वो कुछ 15,000 रुपये देने की पैकेज की बात की गई है, वो भी समझ से पड़े हैं। तो अभी बजट को समझना, चूँकि निर्मला सीतारमन जी जब कोई बजट बनाती हैं तो किन किन लोगों से पूछती होंगी वो आप समझ सकते हैं, और ऐसे में उस बजट को समझना जनता ही के लिए नहीं सभी लोगों के लिए मुश्किल काम है।
किसान, बेरोजगारी और खास करके सोने चांदी की बात कही गई है कि ये महंगे हो जाएंगे। ठीक है, अब जिसको यही नहीं समझ में आ रहा है कि देश में कुछ बच नहीं रहा है, सोना चांदी और महंगा कर रहे हैं आप, क्योंकि आप सोने चांदी वालों की सरकार है। जो लोग सोना पसंद करते हैं उनके लिए आप बजट बनाते हैं, जो लोग खाना पसंद करते हैं उनके लिए बजट नहीं बनाते हैं। सोना चाहे कितना भी महंगा हो जाए, जो अमीर लोग हैं उनके लिए खरीदा जाना कोई मुश्किल बात नहीं है। बहुत सारी चीजें हैं, उसको देखना भी होगा, समझना होगा। आउटप्ले 10 लाख करोड़ का किया है, वो पहले भी ऐसा ही होता था, उसका इनकम आना चाहिए। और कहीं उस तरह की कोई विशेष बात नहीं दिखाई देती कि जिससे रोजगार के अवसर पैदा हों। जब निवेश नहीं आएगा तो रोजगार नहीं होगा। आप 10 लाख करोड़ का आउटप्ले बना लीजिए लेकिन निवेश तो नहीं आ रही है ना, निवेश नहीं आ रहा है तो उसका कोई मतलब नहीं है। अगर नंबर देने की बात हो तो कितने नंबर देंगे इस बजट को? देखिए, नंबर तो प्रधानमंत्री जी को देना है, दोनों लोग मिलकर के बनाते हैं और दोनों लोग मिलकर के आपस में नंबरिंग नंबर का खेल खेलते हैं। हम लोग तो ये समझते हैं कि पूरी तरह से बजट फेल है, या यूं कहिए कि मुंगेरी लाल के हसीन सपने की तरह ये दिखाई देता है। ये थे राजेश ठाकुर जी, दिल्ली से कैमरामैन शशि के साथ अमर सिंह, न्यूज 11 भारत। सरकार ने अपना बोगस बजट, ये कहना है प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर का, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष। अंशु जी, आप कुछ कहना चाह रही थी। कोई टास्क नहीं है, कोई बजट नहीं दिखाया जा रहा है। अंशु जी, कंटिन्यू करिए आप। चलिए ठीक है, अब ये बोगस बजट आप भी मान रही हैं। आखिरी सवाल, बहुत छोटा छोटा जवाब चाहूंगी, धीरज जी आपसे भी, विनय जी आपसे। विनय जी पहले आपसे, आप ये कह रहे हैं कि अनऑफिशियली भी देखा जाए तो सरकार ने कैसे उद्योग, केंद्र सरकार ने उद्योगपतियों को कैसे फायदा पहुंचाया है, और सिर्फ पन्नों के सहारे, जो कागज पे लिखे गए हैं उन शब्दों के सहारे जनता को भ्रमित किया जा रहा है, ठगा जा रहा है। कि मैंने तो आपको थोड़ी देर पहले चर्चा में बात रखी कि हाँ। कैसे एनपीए अकाउंट जो बड़े बड़े उद्योग पे, तो उसको राइट ऑफ कर दिया गया, मतलब बैंक का फायदा में आ गया, बैंक के क्या घाटा बोलते हैं उसको डाल, बंदर कुल उसमें डाल दिया गया। तो अब स्थितियां ये है कि आपका जो है इतना बड़ा पैसा जो बड़े बड़े उद्योगपति ने खा गए, उनको अपना व्यापार चला रहे हैं, जो नहीं है इंडिया में वो विदेश भाग जा रहे हैं। लेकिन क्या हमने मरे हुए उद्योगों को, पीएसयूज को, जो उसको निजीकरण के माध्यम से आप लोगों को बेच रहे, क्या सरकार उसमें कोई फंड लाकर, इक्विटी फंड लाकर करके आप क्यों नहीं उसको चलाने की बात करें? अब देखिए, एलआईसी में 38% हिस्सा जो है दो उद्योगपतियों का हो गया। अभी हिडनबर्ग के जो आंकड़े आए हैं कि अडानी जी का शेयर और देश 12वें पोजिशन में आ गया कल रात तक में, तो आपका एलआईसी भी जाएगा नीचे क्या? एलआईसी में किसके पैसे लगे? इस चीज को लेके तो पूरे, मतलब कहिए कि देश भर में ये सहारा इंडिया का याद कर लीजिए, सहारा इंडिया में जो लोग इन्वेस्ट किए हुए उनकी स्थिति देख लीजिए, और एलआईसी में हम जैसे छोटे आदमी। आखिर में एक मार्किंग जरूर लूंगी, कितने मार्क्स? 10 out of? मैं तो मानता हूँ 2 नंबर, सिर्फ 2 नंबर। वो 2 नंबर किस लिए देंगे ये भी बताइए फटाफट। उन्होंने कम से कम महिलाओं के बारे में कुछ सोचा और टैक्स स्लैब। धीरज जी आप कितने नंबर देंगे 10 में से? 10 में से हम 1 नंबर देना चाहेंगे। आपका 1 नंबर किस स्कीम के लिए है? 1 नंबर एक एकलव्य विद्यालय में जो 34,000 टीचर की वैकेंसी निकली है। तो शिक्षा एक बहुत बड़ा क्षेत्र है जिससे देश और राज्य हो भविष्य का निर्माण होता है। एकलव्य के लिए आप बोल रहे हैं, एक बड़ा प्रॉब्लम है। आप स्कूल बनवा रहे, एकलव्य जमीनें मिल नहीं रही है, फिर वो कैसे शिक्षा के लिए काम आएगा? स्कूल बनेगा तब तो बच्चे पढ़ेंगे, तब तो शिक्षक आएंगे, जमीन मिल ही नहीं रही है, ना स्कूल बनेंगे ना बच्चे आएंगे ना शिक्षक आएंगे। जो भी 1-2 एकलव्य विद्यालय वो दे पाए हैं उसके लिए हमने 1 नंबर उनको दिया। और पूरी तरह से कहा जाए तो ये फ्लॉप बजट है, पूरी तरह से चुनाव के दृष्टिकोण से बनाया हुआ बजट है। और इसमें केंद्र सरकार को चुनाव से हटकर, जो कि चुनावी मोड में पूरी भाजपा ही चुनावी मोड में रहती है, एक राज्य से निकलता है दूसरे राज्य में, कहां सरकार गिराना है, कहां अपना सरकार बनाना है, कैसे जो है सो इसे संविधान को तार तार करना, इसमें भाजपा लगी रहती है। जबकि अगर ये पूरा अपना कंसंट्रेशन देश की अर्थव्यवस्था को गति पहुंचाने में लगे, देश को आगे बढ़ाने में अगर लगावे, तो शायद
देश को जो 70 साल में कांग्रेस ने जहां पहुंचाई है, इनको अगर 300 साल और दे दिया जाए तो रखा गया है 7% का, ये भी याद रखिए, अनाउंसमेंट किया है सरकार ने कि 7% विकास दर का लक्ष्य रखा गया है। विकास दर पर आरती जी मैं बताना चाहूंगा कि पिछली बार लक्ष्य जो है हमारी वित्त मंत्री ने 9.2 रखा था जीडीपी का और दिसंबर में जो है आरबीआई ने उसको 6.8 पे ले आया। तो ये लक्ष्य रखना और प्राप्त करना दोनों में अंतर होता है। मिलाकर आप यही कह रहे हैं कि अभी राजेश ठाकुर को हमने सुना बोगस बजट कह रहे हैं, आप लोगों का भी जवाब कुल मिलाकर वही है। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए धीरज जी आपका, विनय जी आपका और अंशु जी आपका भी बेहद शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो गेस्ट पैनल हमारे साथ जो बजट पर चर्चा कर रहे थे, आज का बजट पेश हुआ 2023-24 का और इसे सरकार ने, केंद्र सरकार ने अमृत काल का बजट बताया है, आत्मनिर्भर भारत का बजट बताया है, लेकिन विपक्ष के चश्मे से देखें तो ये बजट महज लाइक एंड शेयर वीडियोस, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। न्यूज़ 11 भारत, सच है तो दिखेगा।